Dr. Mahajan has completed his BMS from IIM Kerala Medical College, Kharghar, Navi Mumbai, and also done his PG from Aryaputar Ayurvedic Medical College and Hospital in Kai Chikitsa subject. He has plenty of academic experience. He was ex-professor at Dr. J.D. Pal Foundation, Swayam Jaladik Medical College, Kharghar, Navi Mumbai, and he is owner of Iranas Health Home and Research Center, Ayurveda and Panchakarma Center in Munundi, Mumbai. He is practicing since long, around 20 years, and he is also practicing as a medical astrologer since last 20 years. He has worked abroad also. He has delivered lectures to the students from USA, Norway, Australia, and Israel and Brazil. He has visited Tel Aviv University in Israel for the promotion of Ayurveda through IAA. He has been working as a social servant also. He is practicing and working with the Satya Sai organization since 2010, conducted more than 1,000 medical camps for poor and needy people. He is presented in the television for live television interviews and delivered more than 175 television interviews on TV channels like Sam Marathi, Me Marathi, and Jai Maharashtra. He also worked with SaffronSoul.com, AyurvedWebline.com, and AyurvedWaguli.com. He has worked with SaffronSoul.com in generation of Herbal Encyclopedia and Ayurvedic Pharmacopoeia, which was unfortunately not published, but he has done tremendous work in formulation of Ayurvedic Pharmacopoeia and Herbal Encyclopedia. And he has published many articles in many local magazines and presented scientific papers in national and international journals. He is a good orator and excellent teacher. We are very much fortunate to have such a speaker as our opening batsman. I will request Dr. Samir Mahajan, sir, please start with his lecture, his presentation. Over to you, Dr. Samir Mahajan, sir. Thank you very much, Dr. Mangesh. Thank you for the kind introduction. As you can see on the slide, there are few numbers, two letters, and a camera with the zoom lens. The language for communication will be, as usual, Hindi and English. The slide itself shows today's lecture is about Sito Paladi Churan. Now the numbers, as you can see, these are increasing in order, 1, 2, 4, 8, 16, which represents the quantity of the ingredients used in Sito Paladi. As all of us aware, that Sito Paladi has got 5 ingredients, Tvak, that is Dalchini, Ela, Velachi, Pimpali, that is Pippali, Raunshalochana, and Sharkara. Now, Tvak, that is Dalchini, is only one part, whereas Sharkara is 16 part. So for me, Dalchini is micro ingredient and Sharkara is mega ingredient. For me, this kalpa is like a very sukshma, like nanotechnology of Ayurveda. 5,000 years back also, there was a nanotechnology. Even the letters also, they are in increasing size. And a zoom camera. Now, this zoom lens describes many things. First thing, the increasing quantity of the ingredients. And very important thing. Jitna lens detail mein jayega, 1x, 2x, 4x, 8x, 16x, jitna aap usko use karoge, utna aapko detail mein pata chale. So ye lens jo hai, this is to see the things which cannot be seen with naked eye. So ye future mein aane wali cheeze bhi batane wali. आगे आने वाली जो अपॉर्चुनिटीज है वो भी आप ये लेंस से देख सकते हो. ऑल्सो यू कैन सी अ कैमरा अटैच टू दिस लेंस, रादर द लेंस इज अटैच टू द कैमरा. सो
you can capture a picture, you can process a picture, you can do alter changes in that picture, and you can use that picture. Now, it means Sitopadi Churna के बारे में ग्रंथों में जो लिखा है उसके आगे भी कुछ है जो हम लोगों को जूम करके देखना है. जूम करने के बाद उसको आपको स्टोर करना है, उसको आपको प्रोसेस करना है, एंड देन बाय अल्टरिंग इट यू कैन यूटिलाइज इट इन मेनी डिसऑर्डर. एज आई सेड, इट शोज यू अपॉर्चुनिटीज ऑल्सो. यस, आई एम टॉकिंग अबाउट टूडेज थिंग, दैट इज कोविड. सो नाउ इन कमिंग इरा हम लोगों को ज्यादा से ज्यादा डील करना है पोस्ट कोविड थिंग्स में. देर आर सो मेनी पोस्ट कोविड प्रॉब्लम्स, और उसमें से सबसे बेस्ट ड्रग होगा सीतोपलाद. सो विल बी सी ऑल द थिंग्स. इट्स कल्पाभ्यास, गलती से कल्पाध्याय होगा. रियली सॉरी डॉक्टर मंगेश सर. सो फर्स्ट स्लाइड में मैंने थैंक्स नहीं दिया बिकॉज आई वॉन्ट टू फोकस ऑन सीतोपलादी द लेक्चर, बट फॉर दिस कल्पाभ्यास सीरीज आई एम थैंकफुल फ्रॉम माई बॉटम ऑफ माई हार्ट, रादर एज सर सेज फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल ऑफ माई हार्ट. आज तक बहुत सारी सीरीज आप लोगों ने अरेंज की, बट दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एवरी प्रैक्टिशनर जो भी प्रैक्टिस करने वाले हैं उनको क्या दवाई यूज करनी है, क्या क्वांटिटी में यूज करनी है, एंड वेरी इंपॉर्टेंटली हाउ इट इज गोइंग टू वर्क, ये समझना बहुत जरूरी है. ये जिसके समझ में आया ही कैन प्रैक्टिस वंडरफुल. आई एम प्रैक्टिसिंग सिंस लास्ट 22 ईयर्स, एंड उसका एक्चुअल सार है कि डिजीज को समझ लो और मेडिसिन को समझ लो. इफ यू विल अंडरस्टैंड द डिजीज एंड द मेडिसिन, आपकी प्रैक्टिस सुलभ हो जाए. सो आई एम रियली थैंकफुल फॉर अरेंजिंग दिस सेशन. ये लेक्चर सुनने के बाद आप सब लोगों को एक क्लियर हो जाएगा कि हाउ डज इट वर्क, द एक्शन ऑफ द मेडिसिन आप लोगों के समझ में आए. ये सीरीज अरेंज करने के लिए मैं ई आयुर्शाला को बहुत ज्यादा धन्यवाद देता हूं. क्यों? बिकॉज देर इज अ बिग प्रॉब्लम इन टूडे सोसाइटी. आप लोग यहां पे दो मछलियां देख रहे हैं. एक मछली है अ बिग फिश इन द मार्केट. अब ये जो बड़ी मछली है इसको आप ठीक से देखोगे तो यू कैन सी कि उसकी आंख में एक चमक है, और वो बड़ी मछली जो है वो थोड़ी हंस रही है, और जो पीछे जो मछली है शी इज नॉट हैप्पी बट शी इज फॉलोइंग दैट बिग फिश. अभी इसमें क्या बताना चाहता हूं मैं, ये जो बड़ी मछली जो है दिस इज समथिंग रिलेटेड टू मॉडर्न मेडिसिन. आज के जमाने में ये बड़ी मछली अच्छी तरह से काम कर रही है बिकॉज दे आर गेटिंग वंडरफुल रिजल्ट, एंड उनकी पैथोलॉजीज उनका मेडिसिन आर इजीली अवेलेबल ऑन गूगल. इट इज इजीली अवेलेबल इन द बुक्स, और इसकी प्रैक्टिस करने वाले बहुत सारे लोग. नाउ जो पीछे वाली मछली है ये अपने स्टूडेंट्स है जो पास होके बाहर जाते हैं, एंड देन उसके बाद उनको सीखने के लिए कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, एंड अपनी ग्रंथों में संदिग्धता से लिखा हुआ है, इन डिटेल नहीं लिखा हुआ है. सो व्हाट दे कैन फॉलो इज बड़ी मछली. तो बड़ी मछली के पीछे भागेंगे तो दे विल गेट सक्सेस, इवन दे कैन बिकम बड़ी मछली. सो जनरली व्हाट ट्रेंड वी सी इज टू फॉलो द बिग फिश एंड बिकम सक्सेसफुल. ऑल्सो हमेशा देर इज ऑलवेज अ कंपैरिजन, दैट इज इट इज अ फास्ट एक्टिंग मेडिसिन एंड अवर्स इज अ वेरी स्लो एक्टिंग मेडिसिन. ज्यादा बात नहीं करूंगा, एक ही चीज बताऊंगा. ये चीज तो सबको मालूम है, स्लो एंड स्टेडी ऑलवेज विंस द रेस. सर आई एम रियली थैंकफुल कि आप लोगों ने ये सीरीज अरेंज की ताकि ये छोटी मछली है उनको पता चलेगा कि आयुर्वेद में क्या ताकत है. वी हैव टू सी दैट इन डिटेल अबाउट अवर मेडिसिन. एक बार ये पता चल गया ना, आप किसी से रुकने वाले नहीं हो. बिलीव मी, कोविड में हम लोग बहुत डिटेल में काम कर रहे हैं, एंड आई एम हैप्पी टू अनाउंस कि
I have treated more than 100 patients, out of which 10 to 15 patients में हम लोगों ने एलोपैथी यूज ही नहीं की. We treated them with only Ayurvedic treatment and one of the major ingredient is Teetokala. अभी ये जो स्लाइड है इसमें आप देख सकते हो राइट साइड में जो बंदा है, राइट साइड में जो डॉक्टर है इज अ मॉडर्न मेडिसिन डॉक्टर. अच्छा दिख रहा है, बाल भी अच्छे बने हैं, कोट भी अच्छा डाला है, लुकिंग वेरी हैंडसम, कोई भी लड़की दे देगा इसको. और लेफ्ट साइड में देखिए ऋषि मुनि है. तो ये जब मैं बीएएमएस को मैंने एडमिशन लिया था तो मेरे जो स्कूलमेट्स थे तो मुझे तभी मुझे याद है वो लोग कभी भी मैं वह कहीं से आता था तो मुझे वो बोलते थे मुनि बाबा आ गए. फिर मुझे पूछते थे कुछ ऐसी दवाई है क्या जो बाद में काम आएगी, कुछ टॉनिक वॉनिक है क्या. इवन टूडे ऑल्सो इफ वी टेल एनीथिंग टू एनी पेशेंट दे विल ट्राई टू कंफर्म इट विथ एलोपैथिक प्रैक्टिशनर. सो आज भी हम लोगों को दुय्यम स्थान मिल रहा है. आई एम नॉट टॉकिंग एनी डिप्रेसिंग थिंग, मैं आपको आज की चीज बता रहा हूं. बट येस डोंट वरी, वी आर गोइंग टू चेंज ऑल दिस थिंग. जो प्रैक्टिशनर है वो मेरी बात समझ जाएंगे, जो प्रैक्टिस करने वाले हैं, जो सीख रहे हैं वो भी आगे जाके ये चीज समझने वाले. लेकिन मुझे उससे कोई गम नहीं. आई एम रियली थैंकफुल टू अवर सेजेस जिन्होंने हमारे लिखे ये ग्रंथ लिखे और उससे ही सीख के हम लोग आज बड़े हो गए. सो आई एम थैंकफुल टू दीज ऑल ग्रंथकर्ताज. आई एम थैंकफुल टू डॉक्टर मंगेश पाटिल, डॉक्टर अमित एंड होल ई आयुर्शाला टीम फॉर अरेंजिंग दिस लेक्चर. नाउ वी स्टार्ट विथ अवर लेक्चर, प्रॉपर लेक्चर. अभ्यासात प्राप्यते दृष्टि, अपने ग्रंथों में ही लिखा हुआ जी. क्या कर रहा है देखो खरगोश, क्या कर रहा है, अगेन एंड अगेन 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 ही इज डूइंग द सेम थिंग. बार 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 वही चीज कर रहा है. प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट. कुछ नहीं करना है आपको, अपने जो कल्प है उनको ही यूटिलाइज करो, उनको ही बार बार आप यूटिलाइज करो. फूड ट्राई करो, लोगों को खिलाओ, जहां कंडीशन बताइए वहां पे यूज करो एंड यू विल गेट द रिजल्ट. यहां पे एक बात शेयर करूंगा. आई नो लेक्चर का टाइटल है सीतोपलादी चूर्ण और मैं सीतोपलादी के बारे में ही बात करूंगा, बट एज इट इज फर्स्ट लेक्चर एंड मुझे लगता है कि बच्चों को ये भी जानना बहुत जरूरी है कि क्या करना है. एक बात शेयर करूंगा. हमारे टीचर थे बहुत बड़े नाड़ी चिकित्सक थे, तो हम लोग उनके यहाँ पे खड़े होते थे, सर हम लोगों को भी नाड़ी चिकित्सा सिखाओ, नाड़ी चिकित्सा. सर बोलते थे जरूर सिखाऊंगा. दो साल हुए, चार साल हुए, छह साल हुए, सात साल हुए, सर नाड़ी परीक्षा करते थे, सर बराबर निदान करते थे, डायग्नोस करते थे, लोग खुश होते थे, लोग दवाई लेते थे, हम लोग कुछ नहीं सीखते. फिर मैंने एक दिन सर को पूछा, सर आप सिखाने वाले हो या नहीं. सर बोले वेरी गुड, नाउ यू आस्क मी. डायरेक्टली पूछा, सर सिखाने वाले हो कि नहीं सिखाने वाले हो. डू वन थिंग, एक लेटर लिख के दिया शिवड़ी ट्यूबरक्यूलोसिस हॉस्पिटल के नाम. वहां पे उन्होंने 15 दिन की हमारी ड्यूटी लगा. क्या काम था हम लोगों को, सुबह 6 बजे वहां पे जाना है, पेशेंट उठने के पहले वहां पे जाके खड़े हो जाओ और डेली 75 पेशेंट्स की पल्स एग्जामिनेशन हमको करनी. 15 दिन तक हम लोगों ने ये किया और ये करके हम लोग सर के पास चले गए कि सर एज यू सेड हम लोगों ने किया, अभी हम लोगों को नाड़ी परीक्षा सिखाओ. सर बोले क्या सिखाऊं, आपने अभी करीबन 750 के ऊपर पेशेंट देख लिए, अभी 1000 हो गए आपके करीबन. अभी आपको ये जो पल्स आपने सीखी है दैट इज रिलेटेड टू रेस्पिरेटरी सिस्टम. अभी इसके आगे कोई भी पेशेंट ये पल्स वाला आएगा तो यू हैव टू कनेक्ट इट विद रेस्पिरेटरी सिस्टम. सो अभ्यासात प्राप्यते दृष्टि, कंटिन्यूअसली एफर्ट्स, आपको धीरे धीरे पता चलेगा कि कैसा मेडिसिन, कौन सा मेडिसिन कहां पे काम है. राइट, वंस यू प्रैक्टिस द मेडिसिन स्लोली यू विल अंडरस्टैंड वेयर द मेडिसिन वर्क. डज इट वर्क ऑन ऑब्स्ट्रक्शन, डज इट वर्क ऑन ग्रंथि, अर्बुद, ट्यूमर, या फिर सेल्युलर लेवल पे काम कर रहा है. हम लोगों को डिटेल में जा सकते हैं, ऐसी कोई जरूरत नहीं कि सिर्फ स्रोतोरोध और इसके ऊपर ही काम करना है, डिटेल में भी काम कर सकते हैं. तो कहीं सेल्युलर स्ट्रक्चर पे, कुछ लिम्फोसाइट्स पे कहां पे काम करता है, वी कैन सर्च इट. ऑल्सो कहीं संग है, अति प्रवृत्ति है, उसके ऊपर कहां पे काम हो रहा है, सो वी कैन अंडरस्टैंड प्रैक्टिसिंग अवर मेडिसिन. नाउ देर इज ऑलवेज अ थॉट ऑफ सक्सेस. एवरी प्रैक्टिशनर थॉट अबाउट अ सक्सेस. क्या सोचता है, ये पेशेंट है मैं उसकी ट्रीटमेंट करूंगा और वो ठीक हो जाए. वंडरफुल, थॉट से इमोशन निर्माण होते.
तो इमोशन होते हैं कि पेशेंट ठीक होगा एंड आई एम हैप्पी. अभी थॉट्स और इमोशन से सक्सेस मिलेगा नहीं मिलेगा. व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू डू सम एक्शन. विदाउट एक्शन यू विल नेवर गेट रिजल्ट. सो एक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे कि ये स्टोरी आपको पंचतंत्र में एक स्टोरी है. आई एम नॉट वेस्टिंग योर टाइम, इससे बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है. आगे जो सीखेंगे बहुत ईजी हो जाएगा. ये एक भिक्षुक ब्राह्मण था. एक दिन इसको बहुत अच्छी भिक्षा मिल गई, इसको बहुत ज्यादा धन मिल गया. ही वॉज सो हैप्पी. जैसे कि बीएमएस का थर्ड ईयर का रिजल्ट आ गया और मुझे डिग्री मिल गई, डायरेक्ट वो धन वहां पे रख दिया एंड एकदम से मस्त ऐसे सुस्ती होके लेट गया. ही वॉज सो हैप्पी कंटिन्यूअसली लुकिंग एट दैट धन. वाह वाह कितना धन मिल गया, मस्त डिग्री मिली है, फ्रेम करके ऊपर टांग दिए. वाह वाह डिग्री बीएमएस तो हो गए, बस अभी आगे शुरू हो गया डे ड्रीमिंग. बीएमएस तो हो गए, आगे एमडी करूंगा, फिर जॉब करूंगा, फिर दो चार मेरी क्लिनिक्स खोलूंगा, यहाँ पे क्लिनिक होगी, वहां पे क्लिनिक होगी, मेरा नाम होगा, बुक्स लिखूंगा, ये करूंगा वो करूंगा, बस डे ड्रीमिंग चालू. किया क्या, कुछ भी नहीं, वहीं पे लेटे है. वैसे ही इसका क्या हुआ, धान को देखते देखते सोचने लगा ये धान मार्केट में जाना चाहिए था. सोचा क्या, मार्केट में जाऊंगा, धान बेचूंगा, पैसे मिलेंगे, मुर्गियां खरीदूंगा, अंडे मिलेंगे, अंडे बेचूंगा, पैसे मिलेंगे, और मुर्गियां खरीदूंगा और अंडे मिलेंगे और पैसा मिलेगा, गाय खरीदूंगा, बहुत सारी गाय खरीदूंगा, दूध मिलेगा, डेयरी खोलूंगा, नौकर चाकर रखूंगा, शादी करूंगा, बच्चे होंगे. बस बीबी बच्चों की तरफ ध्यान नहीं देंगी, उसको एक जोरदार लात लगाऊंगा, बच्चों की तरफ ध्यान नहीं देती हो. और ऐसी परिस्थिति में उसने जो लात मारी उसका धान पूरा जमीन पे गिर गया. सो व्हाट इज रिक्वायर्ड इज एक्शन. डिग्री मिल गई, बस बस डिग्री मिल गई है, अभी क्या सोके बस सोचो उसके बारे में. नहीं सर, यू हैव टू डू प्रैक्टिस. अ डॉक्टर विदाउट मेडिसिन कैनॉट प्रैक्टिस वेरी वेल. सिर्फ नॉलेज होके फायदा नहीं, यू शुड बी हैविंग अ प्रॉपर मेडिसिन. हमारे शास्त्र में लिखा है विषक द्रव्याणाम उपस्थाता रोगी पाद चतुष्टयम. तो ये चार चीजें हैं जिनसे ही चिकित्सा के चतुष्पाद बताए गए. इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट है द्रव्य. बहुकल्पम बहुगुणम संपन्नम योग्यम औषधम. तो जो द्रव्य है वो बहुकल्प बहुगुण और संपन्न होना बहुत जरूरी. ऐसा एक द्रव्य मुझे मालूम जो है सीतोपलादि चूर्ण, और ये इतनी जगह पे काम करता है, इट इज वंडरफुल, और बहुत जगह पे हम लोग इसको यूज कर सकते हैं. कोई भी द्रव्य समझने के पहले, कोई भी द्रव्य कहीं पे भी यूज करने के पहले, हम लोगों को जो भी व्याधि है उसकी संप्राप्ति की जानकारी होना बहुत जरूरी है. संचय प्रकोप प्रसर स्थान संशय स्टेप्स है जिससे संप्राप्ति बनती है. तो जो हेतु है ये हेतुओं से संचय से प्रकोप होगा. तो कौन से हेतु से संचय का प्रकोप हुआ, कौन से गुणों में विकृति हुई, प्रसर होते समय कौन से गुण की विकृति हुई, कौन सा गुण बढ़ा, कौन सा गुण कम हुआ, स्थान संश्रय होते हुए गुणात्मक और रचना क्रियात्मक कौन सी विकृति होगी, ये जरूर हमको मालूम होना चाहिए. ये जिसको मालूम है वो संप्राप्ति भेद जानता है. संप्राप्ति भेद जानने के लिए जो भी द्रव्य है उसका रस वीर्य विपाक प्रभाव और गुण कर्म मालूम होना बहुत जरूरी है. आई नो कि यहाँ पे प्रैक्टिशनर भी है और स्टूडेंट्स भी है, तो थोड़े देर के लिए स्टूडेंट्स जो है उनको स्टूडेंट्स ही रहना है, लेकिन प्रैक्टिशनर्स को थोड़े देर के लिए स्टूडेंट बने रहना है. और जब भी हम लोग चिकित्सा पे आएंगे तो जो स्टूडेंट्स है उनको थोड़ा प्रैक्टिशनर बनना. तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है टू नो संप्राप्ति एंड संप्राप्ति भेद. फॉर मी एज आई सेड सीतोपलादि इज नैनो टेक्नोलॉजी. सूक्ष्मत्वाकडून स्थूलत्वाकडे एज आई सेड वन पार्ट ऑफ ओनली दालचीनी एंड 16 पार्ट्स ऑफ शुगर. नाउडेज इवन इन होम्योपैथी दे यूज दिस शुगर मॉलिक्यूल्स. शुगर वाली जो लैक्टोज ग्रैन्यूल्स है वो यूज करते हैं. वैसे आजकल आयुर्वेद में भी सूक्ष्म औषधि कल्पना आ गई है. ये सूक्ष्म औषधि कल्पना में भी इसी तरह से यूटिलाइजेशन होता है. वो 5000 साल पहले हमारे ग्रंथकारों ने लिख चुका है. नाउ सीतोपलादि चूर्ण के बारे में पढ़ेंगे. सीतोपला षोडश स्यात् अष्टौ स्यात् वंश रोचना पिप्पली स्यात् चतुष्कर्षा
त्यात एलाच द्विकर्षिकी एकहा कर्षत त्वचः कार्य चूर्ण ये सर्वमेकतः शीतोपलादिकं चूर्णं मधुसर्पयुतं लिहे श्वास कास क्षयहरं हस्तपादांग दाहजित मंदाग्निं सुप्त जीवत्वं पार्श्वशूलं अरोचकं ज्वरं ऊर्ध्वगतं रक्तं पित्तं आशु व्यपोहति। अभी हम लोगों ने ये शीतोपलादि का श्लोक तो थर्ड ईयर में भी पढ़ा था, रटा था। इसमें हम लोगों को क्या पता चलता है? तो ये श्लोक में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट समझ में आती है कि फाइव इंग्रेडिएंट और फाइव सिस्टम्स। शीतोपलादि चूर्ण ये पांच सिस्टम्स पे काम करता है। कौन सी सिस्टम्स है? प्राण, अन्न, उदक, रस और रक्तव। और कितनी द्रव्य है? तो केला, पिप्पली, वंशलोचन और सीता। थोड़ा सा इन डिटेल जाएंगे त्वक के बारे में। त्वक के बारे में ग्रंथों में लिखा है, उक्ता दारु सीता स्वादु इक्ता च अनिल पित्तवृत सुरभि शुक्रदा वर्ण्या मुख शोष तुषापा। किस तरह से काम करती है त्वक? दारु सीता कटुका तिक्ता मधुरा च तस्या विपाकहा मधुरा वीर्यम च शीतम। दारु सीता तिक्त कटुत्वात् अग्निं प्रदीपयति अमम च पचति तिक्तत्वात् शैत्यात् रक्तम प्रसादयति माधुर्यात् रसरक्त शुक्रम च वर्धयति। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीजें समझ लेंगे तो शीतोपलादि की लाइन ऑफ एक्शन समझ में आए। दारु सीता मधुर तिक्तत्वात् पित्तम माधुर्यात् वातम और तिक्तत्वात् कफम शमयति। ऐसे ही एला के बारे में, अभी ये बृहत एला के बारे में लिखा, एला रसे कटुका मधुरा च विपाके कटुका वीर्येण उष्ण। और हम लोग जो यूज करने वाले है वो सूक्ष्म एला। एला सूक्ष्मा कफ श्वास कास अर्श मूत्र पुच्छहृत रसे तु कटुका शीता लघु वात हरिमत। पिप्पली के बारे में थोड़ा देखेंगे, पिप्पली दीपनी वृक्षा स्वादुपाका रसायनी अनुष्णा कटुका स्निग्धा वात श्लेष्म हरि लघु। पिपली दीपनी कंठ्याच पिपली रेचनी हंती श्वास कास उदर ज्वरान पुष्ट प्रमेह गुलमार्श प्लीह शूल आम मारुता आर्द्रा कफ प्रदा स्निग्धा शीतला मधुरा गुरु पित्त प्रशमनी सातु शुष्का पित्ता प्रकोपणी। पिप्पली कटुका तस्या विपाको मधुरा वीर्यम उष्णम च मधुर पाकित्वात् स्निग्धत्वात् सा वातम शमयति कटु उष्णत्वात् कफम हंती पित्तम च प्रकोपयति। पिप्पली, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है, पिप्पली द्रव्यांतरेण संयुक्ता अन्नस्य द्रवस्य शक्ति उत्कर्ष उत्पादयति इति योगवाच्। तो ये छोटी छोटी चीजें ग्रंथों में है, इसका हम लोग किस तरह से यूटिलाइज करेंगे आगे देखेंगे। वंशजा बृहणी वृषा बल्या स्वादी च शीतला तृष्णाकाश ज्वर श्वास क्षय पित्तास्त्र कामला हरेत पुष्टम व्रणम पांडु कषाया वात कृष्णजीत। ये वंशलोचन के बारे में। वंशजा मधुरा कषाया च तस्या विपाको मधुरा वीर्यम च शीतम माधुर्यात् शैत्याश्च वंशजा पित्तम शमयत माधुर्यात् वातम कषायत्वात् कफम न वर्धयत। सिकता के बारे में, शर्करा के बारे में लिखा है, खंडस्तु सिकता रूपम सुश्वेतम शर्करा सीता सीता सुमधुरा रुच्चा वात पिस्तास्र दाहहृत मूर्छा छर्दी ज्वरान हंती सुशीता शुक्र कारण। आई एम अवेयर ये सब तो ग्रंथों में है सर, आप हमें क्यों बता रहे हैं? बताना जरूरी है क्योंकि इसको हम लोग चार्ट वाइज अगर रखेंगे तो हम लोगों को शीतोपलादि की एक्शन के बारे में बहुत सारी चीजें समझ में आएं। तो हम लोग इसको चार्ट वाइज अगर करेंगे तो व्हाट वी कैन सी इज रस जो है इसमें ज्यादा मधुर रस प्रधान और कटु तिक्त रस प्रधान है। वीर्य में शीत और अनुष्णता है। विपाक में मोर अबाउट मधुर है और जो गुण है वो सूक्ष्म लघु और स्निग्ध है। कर्म अगर हम लोग देखेंगे तो ज्यादा करके रस रक्त मांस मेद मज्जा और शुक्र धातु के ऊपर काम करने वाला ये कल्प है। तो इसको हम लोग सिंपल कर लेते हैं। शीतोपलादि का मुख्य कार्यकारित्व क्या है? दोष मुख्यतः संपूर्णतः कफ तदनंतरम पित्तम एवं वातम। धातु मुख्यतः रस रक्त शुक्र और उसके बाद मांस मेद अस्थि मज्जा। मल में मुख्यतः मूत्र के ऊपर काम करता है, तदनंतरम स्वेद और पुरुष के काम करता है। स्रोतसों में मुख्यतः प्राण वह और तदनंतर अन्न उदक रस और बाद में रक्त मांस मेदा इनके ऊपर। जैसे
सब लोगों को पता है, एनी टाइप ऑफ कफ, ब्रोंकाइटिस, एम्फाइजेमा. व्हाट इज एम्फाइजेमा? तो जहां पे एल्वियोलर स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो जाता है, दैट इज एम्फाइजेमा. न्यूमोनिया, एवरीथिंग फाइनली गेट कन्वर्टेड इनटू सीओपीडी, दैट इज क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज. और वैसे ही हमारे शास्त्र में भी लिखा है कि प्रतिशायात भवेत कासहा, कासहा संजायते श्वासहा. का मतलब क्या है? अगर प्रतिशाय की उपेक्षा करे तो कास, कास की उपेक्षा करे तो श्वास. तो जैसे हम लोगों ने देखा सीतोपलाजी का मुख्य कार्य है प्राणवह स्रोतस के ऊपर, तो प्राणवह स्रोतस के दृष्टि हेतु क्या है वो भी देखना जरूरी. क्षयात संधारणात रोक्षात व्यायामात क्षुदित अस्तच प्राणवाहिनी दुष्यंती श्रोताओं से अन्यश्च दारुणी. जैसे मैंने कहा ग्रंथों में हमेशा संदिग्ध लिखा हुआ है, यहाँ पे उन्होंने लिखा श्रोताओं से अन्यश्च दारुणी. तो ये अन्य स्रोत कौन से है? सिर्फ प्राणवह नहीं तो और कौन से स्रोत है? तो श्वास की संप्राप्ति में हम लोग देख सकते हैं कफो उपरुद्ध गमनहा पवनहा विश्वगस्थितहा प्राण उदक अन्न वाहिनी. तो ये अन्यश्च स्रोताओं से जो है वो उदक अन्न वह स्रोत है. दुष्ट श्रोताओं से दूषण उरस्तहा कृते श्वासम आमाशय समुद्भवम. बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे लिखा है आमाशय समुद्भवम. श्वास की उत्पत्ति जो है आमाशय से हुई है. इसका कारण हम लोग आगे देखें. अभी ये स्रोतस दुष्ट होने के लिए जो कारण बताए गए हेतु है वो अगर हम लोग देखें तो कास वृद्धा या भवेत श्वासो पूर्वेरवा दोषकोपन ही पूर्वेरवा दोषकोपन ही आमातीसार वमथु विष पांडु ज्वरैहि अपि रजो धूम अनिल मर्मघातात अतिहीम अम्बुना. अतिहीम अम्बुना, अतिहीत हम अम्बुना यानी क्या? जो लोग फ्रीज खोल के डायरेक्ट फ्रीज के अंदर का जो पानी पीते हैं ना उनके लिए ये बताया गया है कि आपको आगे ध्यान रखना है क्योंकि प्राणवाही दुष्यंती श्रोताओं से अन्यश्च दारुणी. ये समझने के लिए हम लोग कफदोष के प्राकृत कर्म देखेंगे. कफदोष के प्राकृत कर्म क्या है? स्नेहो बंधा स्थिरत्वम च गौरवम वृषता बलम क्षमा धृतिर लोभश्च कफकर्मा विकार. आप यहाँ पे राइट साइड में जो देख रहे हो दैट इज एल्वियोलाय. ये जो बंच ऑफ ग्रेप्स जैसा दिख रहा है दैट इज एल्वियोलाय. और उसको अगर हम लोग कट करके देखेंगे तो यू विल सी अ सर्फक्टेंट लेयर. और ये जो सर्फक्टेंट लेयर है वहीं पे अपना अवलंबक कफ काम करता है. वो क्या काम करता है? तो कपदोष का प्राकृत कर्म जो है स्नेहो बंध स्थिरत्वम च ये काम यहाँ पे होता है. तो ये काम अगर विकृत हुआ तो आपको आगे जाके श्वास नाम की विकृति होती है. अवलंबन कर कफ का कर्म क्या है? तस्य च एव अम्बुकर्मणा कफधामनाम च शेषाणाम करोति अवलंबन. अम्बुकर्मणा, अम्बुकर्मणा यानी पानी का कार्य. इसीलिए इसमें प्राण अन्न और उदक तीनों संस्थाएं एक साथ काम करती है. जब कोई आहार हम लोग खाते हैं तो मधुरावस्था सबसे पहले बनती है अन्न संघात क्लेदनात. तो वहां पे जो प्राकृत कफ बनता है उसी प्राकृत कफ से ये सब बाकी जो कफ है उनका प्रीणन होता है. जैसे कि यहाँ पे जो सर्पकंठ है वहां पे कफ आमाशय से ही आता है और इसीलिए पैथोलॉजी में लिखा गया है आमाशयो समुद्भवा. ये हम लोगों को भूल कर आने थोड़ा सा प्रेजेंटेशन करने की कोशिश की है. यहाँ पे आहार में सबसे पहले हम लोग मधुरावस्था देखते हैं जिसमें परिणाम अपत्यमान कफ की निर्मिति होती है. और ये परिणाम अपत्यमान कफ जो है इसके ऊपर भौतिकाग्नि पंचभौतिकाग्नि के संस्कार होके जठराग्नि के संस्कार पंचभौतिकाग्नि के संस्कार होके परिणत कफ की निर्मिति. और ये परिणत कफ जो है प्राकृत कफ जो है वो बाकी जितने भी कफ है अवलंबक श्लेषक बोधक तर्पक इन्हीं सब कफों का ये पोषण करते हैं. जब हम लोगों ने कहा पूर्वोत्पन्न व्याधि हेतु जो हेतु व्याधि हेतु बताए गए हैं जैसे आमा तिसार है या फ्रीज वाला पानी जैसे कहा उनसे अजीर्णावस्था आती और उसकी वजह से परिणाम अपद्यमान कफ निर्मिति जो है उससे परिणत कफ ना बनते अपरिणत कफ बनता. और ये जो अपरिणत कफ है दैट इज विकृत कफ यही जाके ये बाकी सब कफों का पोषण करता है. चीज थोड़ी समझने के लिए इजी भी है और क्लिष्ट भी है. सिंपल चीज समझने की कोशिश करिए. अगर आपका मधुरावस्था ठीक से नहीं होगी अपद्यमान कफ निर्मिति से परिणत कफ ठीक नहीं बनेगा
तो प्राकृत कफ की जगह विकृत कफ बनेगा। स्रोतसों की खुद की एक इम्यूनिटी रहती है जो कि जो विकृत कफ है उसको एक्सेप्ट करना नहीं चाहते, लेकिन आशय अपकर्ष गति से फाइनली दे हैव टू एक्सेप्ट द थिंग्स व्हाट एवर दे हैव और वहां पे विकृतता निर्मित होती है और इसीलिए हम लोग पैथोलॉजी देखते हैं। यहाँ पे हमारा सीतोपलादि चूर्ण काम करता है। हम लोगों ने पढ़ा है सीतोपलादि चूर्ण जो है वो दीपन और पाचन का उत्तम कार्य करता है। तो यहाँ पे सीतोपलादि चूर्ण का अगर हम लोग यूज करते हैं तो वो भौतिक अग्नि के ऊपर कार्य करके, जठराग्नि के ऊपर कार्य करके बृहत कफ की निर्मिति करेगा। साथ ही साथ में सूक्ष्म स्रोतोगामी होने के कारण बाकी सब जगहों पे जो कफ है उनको भी दीपन पाचन करके सुधार करेगा और परिणत कफ को वहां तक पहुंचाएगा। और डिटेल में देखेंगे जैसे यहाँ पे वी कैन सी ब्रोंकाइटिस है या फिर न्यूमोनिया है, यहाँ पे सीतोपलादि चूर्ण की एक्शन होके वहां पे जो अवलंबक कफ विकृत बना है उसको करेक्शन किया जाता है और प्राकृत कफ को वहां पे पहुंचाया जाता है। इसका मतलब क्या हुआ? तो सीतोपलादि चूर्ण जो है खुद जो सीतोपलादी है वो कटु तिक्त मधुर रसात्म शीत अनुष्ण वीर्य और स्निग्ध लघु और सूक्ष्म कर्म गुण होने के कारण कफ को बैलेंस करता है। कफ के गुणधर्म जो है स्निग्ध शीत गुरु मंद श्लक्षण मूर्छन और स्थिर, इनको बैलेंस करने का काम सीतोपलाद। अभी ये जो कफ है इसको हम लोग श्लेष्मा कहेंगे क्योंकि यही प्राकृत शब्द है श्लेष्मा। तो बॉडी में शरीर में कहीं पे भी ये जो श्लेष्मा अपना कार्य कर रहा है कहीं पे भी विकृति आती है तो सीतोपलादि सूक्ष्म स्रोतोगामी होने के कारण शरीर में कहीं पे भी कफ विकृति श्लेष्मा विकृति हो तो उसको करेक्ट करने का काम करता है। ये जो स्लाइड है इसको हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। आज तक हमने देखा है कि कोई भी चीज बनती है तो किसी दूसरी चीज से बनती है और दूसरी चीज बनते समय वो पहली चीज खत्म हो जाती है और उससे दूसरी चीज निर्मित होती है या फिर उसमें ट्रांसफॉर्मेशन होके फाइनल चीज बनती है। शरीर एकमेव ऐसी चीज है जिसमें एक धातु अपना धातु को बचा के दूसरे धातु की पूरी तरह से निर्मिति करता है। जैसे रस से रक्त पूरी तरह से बना, रक्त से मांस बना, मांस से मेद बना, मेद बनते समय मांस वहीं पे रहा, तो ये पूरी तरह से धातुओं की निर्मिति होती है और यही सीतोपलादि चूर्ण का कार्य है। ये 1, 2, 4, 8, 16 इस हिसाब से पंचमहाभूत पृथ्वी आप तेज वायु आकाश को रिप्रेजेंट करता है, पंच तन्मात्राओं को रिप्रेजेंट करता है और सप्त धातुओं का पोषण करता है। रक्त रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा और शुक्र सातों धातुओं का पोषण करने का इसमें प्राबल्य है। पंचमहाभूताग्नि और सप्त धातुआग्नियों को ये दीपन चिकित्सा करके उनको भी करेक्ट कर सकता है। नाउ द मेन पार्ट ऑफ टुडेज टॉपिक, सीतोपलादि चूर्ण के बारे में पढ़ा लेकिन उसको यूज कहाँ करना है? इन माय प्रैक्टिस, जैसे मैंने कहा मेरी प्रैक्टिस में प्राणवाह स्रोतस पे तो सबसे पहले इसका मैं यूज करता हूं, लेकिन बच्चों में इसका ज्यादा यूज किया जाता है। मेरे लिए सीतोपलादि चूर्ण गो माता या माता से कम नहीं है। क्यों? क्योंकि जितने भी शिशु है, जितने भी स्कूल गोइंग बच्चे है, उनमें सीतोपलादि सप्त धातु वर्धक काम करता है। आजकल एक चीज बहुत फेमस हुई है, पुष्य नक्षत्र पे स्नेहपान, पुष्य नक्षत्र पे सुवर्ण पाचन संस्कार किया जा रहा है। तो ये पुष्य नक्षत्र पे एक दिन हम लोग सुवर्ण पाचन संस्कार कर रहे हैं और वैद्य परंपरा क्या है, वैद्यों की परंपरा ये है कि सीतोपलादि को सूक्ष्म कहा आइदर विद सुवर्ण मालिनी वसंत या फिर कुमार कल्याण रस, जहां दोषों की अवस्था देख के कोई भी सुवर्ण कल्प उसमें मिक्स करके उसको अच्छी तरह से उसकी पिष्टि बना के बच्चों में एक तो शहद के साथ या फिर घी के साथ या फिर दूध में डाल के उसको दिया जाता है। ये पुरानी वैद्य परंपरा है, मैं कोई नई चीज नहीं बता रहा हूं, लेकिन यही वैद्य परंपरा है। और आप सोचिए कि महीने में एक बार देने से अगर हम लोग बच्चों को पहले से ये सलग 6 महीना दे
3 महीना 6 महीना अगर इसको यूज करे तो इससे बच्चों का धातुओं का पोषण इतनी अच्छी तरह से होता है। मेरी प्रैक्टिस का सबसे बड़ा पार्ट यही है। मेरे पास बहुत सारे लोग जिनके बच्चों को नेबुलाइजेशन चालू है उनको लेके आते हैं, एंड बिलीव मी विद सितोपलादी सुवर्णमालिनी और कुमार कल्याण कॉम्बिनेशन आज तक आई विल से मोर देन 500 बच्चे जो है इनको हम लोगों ने ऐसी ट्रीटमेंट दी है कि जिससे इनका नेबुलाइजेशन पूरी तरह से चला गया है। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनको हम लोगों ने ये देने के बाद हम लोगों ने देखा कि ये बच्चे सुदृढ़ तो है ही लेकिन स्पोर्ट्स में भी अच्छे हैं, अपने स्कूल्स में भी अच्छे हैं, इनकी इम्यूनिटी भी अच्छी है, इनको जल्दी डिजीज नहीं होते हैं, उनका अटेंडेंस कार्ड हमेशा पूरा भरा रहता है। बाकी सब बच्चे बहुत बार बीमार होते हैं, ये बच्चे बीमार नहीं होते। तो ये सितोपलादी माता जैसा बच्चों का पोषण ग्रोथ में बहुत इम्पोर्टेंट है, हाइट बढ़ाने के लिए, वेट बढ़ाने के लिए इसका बहुत ही अच्छा यूटिलाइजेशन हम लोग करते हैं। अभी जैसे मैंने कहा कि हम लोग सितोपलादी को सुवर्णमालिनी वसंत या फिर कुमार कल्याण रस के साथ युक्त कर सकते हैं, वैसे ही अपनी प्रतिभा शक्ति से आप उसको अलग अलग चीजों के साथ मिक्स करके उसको यूज कर सकते हैं। हम लोगों ने जब शास्त्र की परिभाषा पढ़ रहे थे तब हम लोगों ने देखा पिप्पली जो है वो योगवाही है। देखो शास्त्रकारों ने रचना जो की, पहले लिखा त्वक, बाद में एला, चतुर्थ में वंशलोचन और पंचम में शर्करा और बीच में रखी है पिप्पली। ये जो पिप्पली है ये योगवाही है, अन्न संघात करते समय योगवाही है। इसको हम लोग अगर प्रॉपरली यूज करेंगे, इसीलिए देखो बच्चों में भी या बड़ों में भी हम लोग वर्धमान पिप्पली रसायन का यूज करते हैं। तो सिर्फ पिप्पली देके भी अगर हम लोग रसायन चिकित्सा कर सकते हैं तो पिप्पली जिसका मध्य भाग है, मिडल भाग है, जिसके आधारभूत ये सितोपलादी चूर्ण बना है, उसको हम लोग अगर यूटिलाइज करें तो वो बहुत ज्यादा मात्रा में रसायन का कार्य करती है। तो मेरी प्रैक्टिस का ये मुख्य अंग रहा है, इसको अगर यूज करेंगे तो आपको पेडियाट्रिक प्रैक्टिस तो बहुत अच्छी चल पड़ेगी। सितोपलादी चूर्ण कौन से काल में देना चाहिए? तो सबसे इंपॉर्टेंट प्राण और उदान, ये दो टाइम सितोपलादी देने के लिए सबसे अच्छे बताए हैं। तो प्राण काल जो है प्राणवायु के लिए, उदान काल जो है उदान वायु के लिए, और कफ काल भी, इसलिए इसी काल में अगर हम लोग उसको यूज करेंगे तो उसके ज्यादा फायदे होते हैं। लेकिन अगर किसी को शुष्क वातज काश है तो उसको मुहुर मुहुर भी हम लोग उसको लेह बना के उसका दे सकते हैं। अनुपान, सितोपलादी चूर्ण के शास्त्र ग्रंथ में लिखा हुआ है कि उसको शहद और घी के साथ देना चाहिए। तो शहद और घी समान मात्रा में यूज ना करके एक कोई आधा चम्मच एक पूरा चम्मच ऐसे मिक्स करके आप यूज कर सकते हो, या फिर दूध के साथ दे सकते हो, गर्म पानी के साथ, या अदरक सरस के। इसके अलावा भी हम लोग बहुत सारी चीजों के साथ सितोपलादी का यूज कर सकते हैं, आगे हम लोग उसको देखेंगे। मात्रा कितनी देनी चाहिए, मैंने जैसे कहा ये सूक्ष्म है और कम मात्रा में भी उसका फंक्शनिंग बहुत बड़ा है, तो इसको 1 से 3 ग्राम तक भी हम लोग यूज कर सकते हैं। तो मिनिमल 1 ग्राम, मैक्सिमम 3 ग्राम, कभी कभी हम लोगों ने 5 ग्राम तक इसका यूटिलाइजेशन किया हुआ है। कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, ये महाशय है डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। इनके बारे में सबको मालूम है, पेट्री डिश के बारे में सबने सुना होगा। ये अपनी प्रयोगशाला में काम करते समय कुछ चीज भूल गए और बाद में उनको आविष्कार हुआ पेनिसिलिन का। और नीचे जो महाशय बैठे हैं पेड़ के नीचे, वो है न्यूटन महाशय। इनके सामने एप्पल गिर गया और उनको ग्रेविटेशन की खोज हुई। ऐसे ही कुछ खोज मुझे भी हुई, लेकिन मेरा नाम कहीं नहीं लिखा गया। ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग कभी कहीं लिख देंगे नाम। एक केस आज बताऊंगा जिससे मुझे सितोपलादी चूर्ण से प्यार हो गया और मेरी प्रैक्टिस का मुख्य अंग सितोपलादी चूर्ण। सो आई विल रीड इट। 10 years बैक अ फीमेल पेशेंट एजेड 28 years अप्रोच फॉर कफ माइल्ड ब्रेथलेसनेस एट राइट साइडेड चेस्ट। So I started with medicines. क्या मेडिसिन दी उसको?
सीतों को ला दी और सुवर्ण माल में क्यों दी, आगे देखते हैं। आई आस्क हर टू डू एक्सरे टेस्ट, जैसे उसको ऑस्कल्टेड किया तो मेरे समझ में आया कि यहाँ पे कुछ तो पैथोलॉजी है एंड वी हैव टू इवैल्यूएट द थिंग। लेकिन क्लिनिकल नॉलेज के हिसाब से मैंने उसको सीतोपलादी और सुवर्णमालिनी का कॉम्बिनेशन दे दी। उसने एक्सरे किया, एक्सरे का जैसे रिपोर्ट उसने पढ़ा, देन शी वेंट टू एलोपैथ। जो चीज मैंने सबसे पहले कही थी वही बार बार घटी। 10 साल पहले की बात है, यानी मेरी प्रैक्टिस को करीबन 12 साल हो गए थे। उसके बाद भी अगर आपको एक्सरे में कोई पैथोलॉजी दिखती है, एमआरआई में कुछ भी दिखती है, तो पेशेंट्स को लगता है कि हम लोगों को मॉडर्न मेडिसिन के पास जाना चाहिए ताकि हम लोगों को अच्छी ट्रीटमेंट। द सेम वे शी वेंट टू एलोपैथ विद द एक्सरे एंड देन शी वॉज एडवाइज टू डू ब्लड टेस्ट एंड एचआरसीटी टेस्ट। शी वॉज डायग्नोस्ड विद प्लूरल इफ्यूजन। सब कुछ करने के बाद दे हैव डिसाइडेड अ प्लूरल एस्पिरेशन, एक्सुडेट और ट्रांसुडेट देख लेकिन इट वॉज प्लांट द नेक्स्ट। उसको ऐसे लगा कि ये डॉक्टर मुझे ट्रीट कर रहा है तो आई शुड टेल हिम, मैं जाके उसको बताऊं। वन डे प्रायर टू प्लूरल टैपिंग शी केम टू क्लिनिक एंड इन्फॉर्म मी अबाउट इट। एज पर डिस्कशन शी वॉज कंज्यूमिंग ऑल मेडिसिन सिंस लास्ट 4 डेज एंड शी हैड नो कंप्लेंट्स ऑफ कफ, डिस्निया और चेस्ट पेन। 4 दिन से ये सब इन्वेस्टिगेशन चालू थे लेकिन उसने सिंसियरली मेरी दवाई खाई और उसको कोई भी चेस्ट पेन नहीं था, कफ नहीं था, डिस्निया नहीं। ये प्लूरल इफ्यूजन होता क्या है और क्यों होता है? ये प्लूरल इफ्यूजन होता है लंग्स को जो चीज कवर करती है जिसको प्लूरा कहते हैं। ये लंग्स और प्लूरा के बीच में जो स्पेस है, प्लूरल वर्टिब्रा और लंग्स के बीच में जो स्पेस है प्लूरा नाम की, इसके अंदर प्लूरल फ्लूइड रहता है, ये बढ़ जाती है। क्यों बढ़ती है? तो शास्त्रोक्त कारण है वात पित्त कफ, और अगर हम लोग देखा जाए तो ट्रॉमा से हो सकता है, ट्यूबरक्यूलोसिस जैसे इन्फेक्शन से हो सकता है, बाकी भी इन्फेक्शन से हो सकता है, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर से हो सकता है जैसे कि ट्यूमर है, कैंसर सेल्स है, उससे भी प्लूरल इफ्यूजन हो सकता है। टू रूल आउट दे प्लांट द यूएसजी गाइडेड एस्पिरेशन। नेक्स्ट डे द पेशेंट विथ हर हस्बैंड विजिटेड अगेन एंड इन्फॉर्म मी दैट ड्यूरिंग द प्रोसीजर व्हाइल डूइंग यूएसजी दे कुड नॉट फाइंड प्लूरल इफ्यूजन। इट वॉज रीचेक अगेन एंड अगेन। आई रिसीव्ड अ कॉल फ्रॉम अ एलोपैथ एमडी मेडिसिन रिगार्डिंग दिस कि सर आपने क्या मेडिसिन दिया था जिससे ये प्लूरल इफ्यूजन चला गया, और वो भी 4 दिन में। आशुकारी योगवाही। मैं भी सोचता ही रहा कि मैंने जो दिया था इससे मैं ये इफेक्ट सोच नहीं रहा था, क्योंकि आयुर्वेद जो है वो कछुए के समान है, यही तो हम लोगों को पढ़ाया गया है, तो ये रैबिट के जैसा इतना फास्ट एक्टिंग कैसा हुआ, सोचता ही रहा। और मुझे फिर समझ में आया ये चीज सबने समझने जैसी, एज आई सेड प्लूरल स्पेस जो है विसरा और पराइटल स्पेस के बीच में है, और जिसमें फ्लूइड आती है जो विसरल आर्टरीज है या फिर जो थोरैसिक आर्टरीज है उसके यहां से उसमें जो द्रव है वो द्रव वहां पे आ जाता है, और उसका ड्रेनेज जो है वो लिम्फैटिक सिस्टम से होता है। और फिर मेरे समझ में आया मेरी दवाई कहां पे काम कर रही थी, तो कटुतिक्तत्वा स्रोतो रोध विनाशयती। मेरी दवाई ने जो लिम्फेटिक सिस्टम में जो स्रोतो रोध था उसको नष्ट कर रही थी, और मधुर विपाकित्वा स्निग्धत्वा अति प्रवृत्तिम क्षमयती। वेरी सिंपल एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड, स्रोतो रोध और अति प्रवृत्ति दोनों के ऊपर काम करने वाली ये चीज है, और उसकी वजह से जो भी इन्फेक्शन था उससे जो प्लूरल इफ्यूजन बन रहा था वो बॉडी में एब्जॉर्ब होना शुरू हुआ। ना कि पहले मुझे ऐसे लगा कि स्वर्णमालिनी वसंत है तो खरपर है उसमें तो उसकी वजह से वो उसका शोषण हुआ क्या, लेकिन नहीं, अपनी दवाइयां जो है वो बॉडी को सिस्टम जो है, जो बॉडी हिमोस्टेसिस मेंटेन करना चाहती है अपनी रेगुलेटरी सिस्टम से, जब वो नहीं हो पाती, क्यों नहीं हो पाती, अति प्रवृत्ति संगो वा सिराणाम ग्रंथयोपि वा विमार्ग गमनम चापि स्रोतताम मुश्किल लक्षणम। तो ये जो चीजें हैं इनको करेक्ट करने वाली दवाई अपनी है, और कटुतिक्तत्वा स्रोतोरोध का नाश किया, मधुर विपाकित्वा स्निग्धत्वा अति प्रवृत्ति का शमन किया, और आई गॉट द वंडरफुल रिजल्ट। फिर मैं रुका नहीं, मैं YMT का स्टूडेंट हूं तो रिसर्च तो मेरे यानी सेल सेल में है, सूक्ष्म स्रोतोगामी हो चुका है। मैंने बहुत सारे पेशेंट्स प्लूरल वाले किए,
एंड आई नोटिस कि ये दवाई बहुत अच्छी तरह से काम करती है। फिर हो गया मेरे लिए यूरेका, योजकस्तु दुर्लभा। अभी जो है जैसे मैंने कहा, ये लेक्चर सुनने के बाद बहुत सारे लोगों को लगेगा कि सीतोपदादि सिर्फ इतनी ही जगह पे काम करती है क्या? नहीं, आपको क्या समझना है, आपको ये समझना है कि सीतोपदादि कैसे काम करती है। एक बार आपको ये समझ में आया तो जहां जहां पे वैसी पैथोलॉजी आपको देखेगी वहां वहां पे सीतोपदादि काम करेगा, ना के ग्रंथों में लिखा है वैसे ही करेगा। तो योजकस्तु दुर्लभा। फिर मैंने सोचा कि यही चीज सर्प, बोधक, अवलंबक, क्लेदक, श्लेषक, जहां जहां पे कपस्थान है वहां वहां पे इसी तरह की जो पैथोलॉजी है वहीं पे ये काम करेगी। और मैंने आगे काम किया, आई ट्रीटेड सक्सेसफुली मोर देन 15 पेशेंट्स ऑन रिकॉर्ड। ऐसे मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनका मेरे पास आज रिकॉर्ड नहीं है, वी आर इन सर्च ऑफ इट टू पब्लिश इट। माइल्ड टू मॉडरेट जॉइंट इफ्यूजन वाले जितने भी पेशेंट है, शोल्डर ज्वाइंट वाले, स्पेसिफिकली आई विल से शोल्डर ज्वाइंट वाले एंड सम केसेस ऑफ नी ज्वाइंट इफ्यूजन, वहां पे मैंने सिर्फ सुवर्ण मालिनी की जगह पे बृहद्वाज चिंतामणि को यूज किया। कार्य क्षेत्र सीतोपदादि का ही है लेकिन स्थान अवलंबक की जगह पे सुवर्ण मालिनी यूज की, और श्लेषक और अवलंबक की जगह पे बृहद्वाज चिंतामणि, क्योंकि ये वात स्थान है और वो कफ स्थान था। चीजें छोटी छोटी समझने जैसी। उसमें और एक चीज समझ लीजिए कि नी ज्वाइंट इफ्यूजन में इतने रिजल्ट्स नहीं मिले जितने शोल्डर ज्वाइंट में मिले। क्यों? क्योंकि शोल्डर ज्वाइंट जो है ये कफस्थान है, तो नी ज्वाइंट क्या कफस्थान नहीं है? हाँ, नी ज्वाइंट भी कफस्थान है लेकिन वात का क्षेत्र है। ते अंत मध्य आदि गहा क्रमा, भूलना नहीं। हम लोगों के जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कभी नहीं भूलने हैं। ये अगर पकड़ के रखेंगे प्रैक्टिस विल बी वेरी इजी, वेरी। यहाँ पे सोचना क्या है, रिकवरी पे। पहले तो हम लोग देखेंगे अवलंबक श्लेष्मण कर्म अवलंबनम इति। अवलंबक श्लेष्मा का कार्य क्या है? अवलंबनम करना। अवलंबनम नाम धारणम, यानी क्या? धारण करना। किस चीज का धारण करता है अवलंबक? का त्रिकस्य अवलंबनम। त्रिक यानी क्या? जो पेल्विस में त्रिक है वो? नहीं नहीं, पेल्विस वाली त्रिक अलग है। That is related to sacrum and this is related to shoulder. हृदयस्य अवलंबनम, हृदय का धारण करना। और शेषाणाम कफस्थानानाम च अवलंबनम, बाकी भी जो कफस्थान है उनका धारण करना, ये काम है अवलंबन। और यहाँ पे श्लेषक कफ भी है, श्लेषणम करोति इति श्लेषक संधिंद बंधनम कर्तृत्वात्। तो यहाँ पे जो श्लेष्मा का कार्य है वो विकृत हो गया है, और सीतोपलादि बृहद्वाज चिंतामणि की एक्शन से रिपेयरिंग कैसे हो रहा है देखो। इनिशियली इट इज इन्फ्लेमेटरी प्रोसीजर, उसके आगे द्रव्य से रिस्टोरेशन ऑफ फंक्शन आ गया, रीमॉडलिंग। बाद में आगे जाके रुका नहीं, हाथ अगर 90 डिग्रीज में ही जा रहा था तो ये पूरी तरह से ऊपर जाना शुरू हुआ। कैसे हुआ? स्कार टिश्यूज कन्वर्टेड इंटू नॉर्मल हेल्दी टिश्यू। ये कार्य सिर्फ रसायन द्रव्य ही कर सकता है, ताकि कोई और द्रव्य नहीं कर सकता। प्रूव होता है सीतोपलादि चूर्ण इन कॉम्बिनेशन विद बृहद्वाज या फिर सुवर्ण वर्क्स एज रसायन। ये समझने वाली चीज है। यहाँ पे भी जो साइनोवाइटिस हुआ है उसका जो ड्रेनेज है उसको हम लोगों ने स्रोतरोध नष्ट किया, जो कैप्सूल है उसकी जो इंटरनल लेयर है उसको करेक्शन किया, वहां का कफ का करेक्शन हुआ, पाचन हुआ, दीपन हुआ एंड इट वॉज ट्रीटेड सक्सेसफुल। योजकस्तु दुर्लभा, कार्य कारण भाव तो समझ में आ गया, अति प्रवृत्ति नहीं होनी देनी है, स्रोतोरोध नहीं होने देना है। आगे कोई तो आप में से सर्पक कफ के ऊपर भी काम करती, देखो सीतोपलादि चूर्ण सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड की डिसऑर्डर्स में या फिर ब्रेन रिलेटेड डिसऑर्डर्स में जरूर यूज करके देखो। आई एम ऑन टू इट, मैं भी काम कर रहा हूं, लेकिन जितने ज्यादा लोग इसके ऊपर काम करेंगे हम लोगों को और ज्यादा रिजल्ट। आज का प्रॉब्लम कोविड-19, जैसे मैंने कहा फर्स्ट वेव में भी मैंने बहुत काम किया कोविड में, लेकिन तभी सब कंफ्यूजन था, कोई क्या कह रहा था, कोई क्या कर रहा था, सब लोग कंफ्यूज थे, इवन एलोपैथ्स वेर कंफ्यूज, कौन सा एंटीबायोटिक देना है, कौन सा एंटीवायरल देना है, सब चालू था। सेकेंड वेव में वी गॉट एन अपॉर्चुनिटी,
सेकेंड वेव में बहुत सारी चीजें क्लियर हो गई थी क्या देना है. देर वॉज एटलीस्ट अ प्रोटोकॉल. यू विल नॉट बिलीव, इनिशियली मेरे जो पहले पेशेंट थे सेकेंड वेव वाले, आई स्टार्टेड विथ ऑल एलोपैथी, सब कुछ दे रहा था मैं. डॉक्सीसाइक्लिन दे रहा था, एजिथ्रोमाइसिन दे रहा था, ओमना कॉर्टिल दे रहा था, मिथाइल प्रेडनिसोलॉन दे रहा था, मैं लोगों को मॉक्सीप्लोक्सासिन यूज कर रहा था, मैं आइवरमेक्टिन यूज कर रहा था, मैं जितना कुछ सर्च कर सकता था सर्च कर रहा था, मैं पेशेंट को दवाई दे रहा था, लेकिन एक ही चीज कर रहा था मैं, ऑब्जर्वेशन. मैं कंटिन्यूस पेशेंट को ऑब्जर्व कर रहा था. ऑन द फर्स्ट डे, थर्ड डे, सेवंथ डे, इलेवंथ डे, फिफ्टींथ डे में पेशेंट का सीआरपी, डी डायमर, न्यूट्रोफिल, लिम्फोसाइट सब चेक कर रहा था और मैं उसका सब रिकॉर्ड बना था. और आफ्टर 12-15-20 पेशेंट्स के बाद मेरे समझ में आया कि देर इज नो रोल ऑफ एंटीबायोटिक्स. इनिशियली इट्स अ वायरल इन्फेक्शन, एंटीबायोटिक क्यों दे. तो फिर मैंने शुरू किया आयुर्वेदिक मेडिसिन देना और मैं सीआरपी, न्यूट्रोफिल्स, लिम्फोसाइट तो कर ही रहा था. तो जैसे सातवें दिन समझ में आ रहा था, एचआरसीटी कर रहे थे, अगर ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी ज्यादा निकलती थी, मॉडरेट लेवल पे जाती थी, तो हम लोग साथ में एंटीबायोटिक यूज कर रहे थे, हम लोग मिथाइल प्रेडनिसोलॉन यूज कर रहे थे. तो धीरे धीरे मिक्सोपैथी हो गई. आई एम प्राउड टू अनाउंस यू टूडे, माय लास्ट थ्री पेशेंट मैंने कोई एंटीवायरल फैबी पैराविर नहीं यूज किया, ना उनको एडमिट किया, ना उनको कोई एंटीबायोटिक दिया, ना आइवरमेक्टिन दिया. लास्ट थ्री पेशेंट्स वेर कंप्लीटली ट्रीटेड विथ आयुर्वेदिक मेडिसिन विथ अ प्रॉपर प्रोटोकॉल. फर्स्ट डे, थर्ड डे, सेवेंथ डे, इलेवेंथ डे एंड फिफ्टीन डे जस्ट डू ऑल द ब्लड इन्वेस्टिगेशन, नेसेसरी इन्वेस्टिगेशन, अननेसेसरीली ज्यादा इन्वेस्टिगेशन मत करो. व्हाट इज रिक्वायर्ड, सी न्यूट्रोफिल, सी लिम्फोसाइट, सी प्लेटलेट काउंट, वेरी इंपॉर्टेंट सी डी डायमर, सीआरपी लेवल, LDH levels, and just confirm it. अगर वो नहीं बढ़ रहे है, पेशेंट का सैचुरेशन नॉर्मल है, टेम्परेचर नॉर्मल है, पल्स रेट इज वेरी इंपॉर्टेंट. पल्स रेट शुड बी नॉर्मल. पल्स रेट बढ़ रहा है, कुछ तो गड़बड़ है. यू हैव टू फॉलो अकॉर्डिंगली और जब ये होगा, यू कैन ट्रीट द पेशेंट नॉर्मली. क्या यूज किया ट्रीटमेंट में बता दू, यही यूज किया, सीतोपलादी, स्वर्णमालिनी वसंत, महासुदर्शन काढ़ा, आमपाचकवटी. बस देखो लक्षण क्या है और समझ लो. देखिए कोविड 19 के जो सिम्टम्स है क्या क्या है, एक साइड में व्हाट वी सी, आई विल से इट्स पल्मोनरी एंड नॉन पल्मोनरी. पल्मोनरी में व्हाट वी सी, कफ, ब्रेथलेसनेस, हाइपोक्सिया, फीवर, एनोजमिया, ईयर एक, रेडनेस ऑफ आई. अन्नवाह में क्या देखते हैं, टेस्टलेसनेस, नोशिया, वोमिटिंग, लूज मोशन, थर्स्ट, मायल्जिया और वेनस थ्रोम्बोसिस. मुझे लगा अरे ये तो अपने ग्रंथों वाला है, प्राण, अन्न, उदक, रस, रक्त व स्रोतों की दृष्टि बता रहे हैं. और मुझे एक कल्प मालूम है जिसका नाम सीतोपलादी है, ये पांच ही स्रोतों से पे कार्य कर रहा है. श्वास कास क्षय हरम हस्त पाद अंग दाहजित मंदाग्नि सुप्त जीवत्वम पार्श्व शूलम अरोचकम ज्वरम ऊर्ध्वगतम रक्तम पित्तम आश्वपोति. तो अगर ये द्रव्य यहाँ पे काम कर रहा है तो क्यों ना यूज करे, तो 100% इसके रिजल्ट आ रहे हैं. वापस एक बार समझ लीजिए, आप जरूर इसको यूज कर सकते हैं, लेकिन आंखें खुली रख के यूज करना. यू हैव टू कंटिन्यूअसली मॉनिटर द सैचुरेशन लेवल्स, टेम्परेचर लेवल्स, पल्स रेट. आपको फर्स्ट डे, थर्ड डे, सेवंथ डे, इलेवंथ डे, फिफ्टींथ डे उसके ब्लड इन्वेस्टिगेशन करने हैं. सेवंथ डे इफ पॉसिबल जस्ट डू एचआरसीटी चेस्ट. ये सब करके भी साथ में इफ यू वॉन्ट, अगर आपको डर है तो साथ में कोई चेस्ट फिजिशियन का ओपिनियन ले एंड अकॉर्डिंगली यू कैन ट्रीट द पेशेंट. मूविंग अहेड, जैसे हम लोगों को पता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में सीतोपलादी बहुत अच्छी तरह से काम करता है. स्नीजिंग है, एलर्जिक राइनाइटिस है, घृतपान करो, घृतपान के साथ सीतोपलादी दे दो, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं. शुष्क कास है, साइनोसाइटिस है, श्योर साइनोसाइटिस है, इसको दशमूलारिष्ट सीतोपलादी शहद के कॉम्बिनेशन के साथ खिलाओ, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं. लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, न्यूमोनिया, ट्यूबरक्यूलोसिस, एम्फाइजेमा, प्राणवह स्रोतसु वृद्धेशु प्राणस्य उदानस्य. हम लोगों के एक श्लोक पढ़ा था, संभिन्न कास स्तवन तुल्य घोषा निरोति वक्त्रा सहसान दोषो मनीषिभिः कास इति प्रदिष्टा प्राणो हि उदानानुगतः संचारो प्रतिबद्धो भवति तथा च रसवह स्रोतोरहान रोधान उरह स्थानानाम धातुनाम पोषणम सम्यक न भवति. सितोपलादी कटुतिक्तत्वात्
स्रोतोरोध विनाशयति कफम चहन्ति तस्मात् कास श्वास आदिषु उपयुक्ता भवति सौगंधित्वात् कफस्य दुर्गंधि हरति। तो ये लॉजिकली यू कैन ट्रीट एम्फाइजेमा, न्यूमोनिया, ट्यूबरकुलोसिस। ऑफ कोर्स ट्यूबरकुलोसिस है तो डॉट्स नहीं भूलना है, क्योंकि एज पर रूल्स, गवर्नमेंट नॉर्म्स, यू हैव टू ट्रीट द पेशेंट विथ एंटीकॉक्स ट्रीटमेंट, नॉट विद आयुर्वेदिक मेडिसिन। यस, बट आप जरूर आयुर्वेदिक मेडिसिन यूज कर सकते हो। यही सीतोपलादि चूर्ण अन्नवह और पुरीष्वह संस्थाओं पे भी अच्छी तरह से काम करता है। लूज मोशन, लूज वाटरिमेशन है, आपको कंफर्म करना है। इफ इट इज इन्फेक्शियस आपको और कुछ दवाई यूज करनी है। अगर इन्फेक्शियस नहीं है कुछ मत करो, सीतोपलादि चूर्ण में सिर्फ थोड़ा नाग केसर डाल दो, गर्म पानी के साथ रुग्ण को दे दो। अगर पेन इन एब्डोमेन है थोड़ा अदरक स्वरस उसमें मिक्स करो, 100% रिजल्ट। सिर्फ पानी गर्म ही होना चाहिए, बॉइलिंग वाटर उसको आपको जैसे चाय पीते हैं वैसे उसको उसके साथ लेना है, 100% वर्क। रक्तवह स्रोत, जैसे कि वेरिकोज वेन्स में हम लोग इसका यूज कर रहे हैं, गुरुचि वासा अनंता के साथ सीतोपलादि चूर्ण का। एक अच्छी टिप देना चाहता हूं आप लोगों को, जब प्रैक्टिस बढ़ रही थी तो मैंने एक बहुत अच्छा कैंप ऑर्गेनाइज किया था। वाईएमसी के बहुत सारे स्टूडेंट्स वहां पे मेरे साथ काम कर रहे थे। हम लोगों ने नस्य चिकित्सा का कैंप रखा था। जीर्ण प्रतिशाय, जिनको डेविएटेड नेजल सेप्टम है, जिनको जीर्ण प्रतिशाय है, एलर्जिक राइनाइटिस है, उन लोगों को हम लोग पूरी तरह से फ्री ऑफ चार्ज नस्य चिकित्सा कर रहे थे। कितने दिन की हम लोगों ने सिर्फ 3-3 सिटिंग दे रहे थे, 8 दिन करना कठिन था क्योंकि हम लोगों ने करीबन 100 पेशेंट उसके किए। वहां पे कुछ मुझे नेजल पॉलिप्स वाले पेशेंट मिले और वहां पे मेरे समझ में आया कि इनको हम लोगों को ठीक करना है, क्योंकि माउस सर धातु में अर्श हो रहा है तो उसमें हम लोग सीतोपलादि को यूज कर सकते हैं, क्योंकि सीतोपलादि ये गंधवान द्रव्य है और पृथ्वी महाभूत ये भी गंध प्रदान द्रव्य। तो मैंने सिर्फ यहाँ पे क्या किया, त्वक एला का कॉम्बिनेशन 2-2 पार्ट, पिपली का 8, वंशलोचन का 8 और खड़ी शक्कर 10, ऐसे करके यूटिलाइज किया एंड वी गॉट वंडरफुल रिजल्ट इन नेजल पॉलिप्स। मेदो वह वृक्कव, सीतोपलादि को गुरुचि, गोक्षुर, शिलाजीत और अनंत मूल के साथ मिक्स करके यूज करिए, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। जैसे कि मूत्रकृच्छ में सीतोपलादि खुद ही बहुत यूजफुल है, लेकिन मेदो वह में जैसे क्रॉनिक किडनी फेल्यूर है तो आप इसमें इसको जरूर यूज करके देखिए। आई विल नॉट से कि दिस विल कम्प्लीटली क्योर, कम्प्लीटली क्योर इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि बेसल मेम्ब्रेन जो है, बेसमेंट मेम्ब्रेन जो है आपका आर्टरी का, इट इज ऑलमोस्ट थिक, उसको क्लियर करना पॉसिबल ही नहीं, लेकिन जितना भी स्रोतोरोध हम लोग नष्ट कर सकते हैं जरूर करिए। ये एक अच्छा रिजल्ट मिला है। मांसव और अस्थिव स्रोत, जहां जहां पे लिगामेंट टेयर है वहां वहां पे हम लोगों ने सीतोपलादि चूर्ण बृहद्वाज चिंतामणि के साथ, आभा, लाक्षा और अस्थि संहारक के साथ यूज किया एंड वी गॉट वंडरफुल रिजल्ट इन लिगामेंट टेयर। मज्जा व स्रोत, पाद तल दाह या फिर मज्जा स्रोत के रिलेटेड जो भी डिसऑर्डर्स है, सुवर्ण सुच्छेकर के साथ सीतोपलादि का कॉम्बिनेशन, अनंत मूल, चंद्रकला, अश्वगंधा इत्यादि आपको ढूंढना है। हमारे जो गुरुजी थे वो हमें हमेशा कहते थे कि मैं आपको स्पून फीडिंग नहीं करूंगा, मैं आपको दिशा दिखाऊंगा, मार्ग दिखाऊंगा। तो दीज आर द थिंग्स यू शुड लर्न, आपको क्या करना है, गुणकर्म व विवेचन करना है, गुण और कर्म को समझना है, व्याधि संप्राप्ति को समझना है, सूक्ष्मतः समझना। सूक्ष्मतः समझेंगे तो ही, जैसे एलोपैथी में अगर आप पैथोफिजियोलॉजी पढ़ते हो तो फाइनली यू रीच टू सेल्यूलर पैथोफिजियोलॉजी, तभी जाके आपको इन डिटेल पैथोलॉजी समझ में आती। क्यों आयुर्वेद को हम लोग वात की बीमारी, कफ की बीमारी, पित्त की बीमारी, अरे पित्त की किसकी बीमारी, पित्त की उष्णता बढ़ी, तीक्ष्णता बढ़ी, क्या हुआ वो तो बताओ, सिर्फ पित्त की बीमारी। मिथ्या आहार विहार अभ्याम, क्या मिथ्या, हेतु क्या है, लवण ज्यादा खाया, अम्ल खाया, क्या खाया। तो सूक्ष्मतः जितनी आएगी उतना सूक्ष्म रिजल्ट आपको मिलेगा। शुक्रवह, शुक्रवह स्रोतस में जितने भी सीतोपलादि के द्रव्य है वो सब शुक्रवह स्रोतस पे काम करने वाले हैं, लेकिन कोई भी शुक्रवह स्रोतस में सीतोपलादि यूज करना नहीं चाहता। क्यों नहीं चाहता, जरूर यूज करो,
क्लैब्य है, लॉस ऑफ लिबिडो है, वंडरफुली एक्टिंग मेडिसिन। सीतोपलादी को यूज करो, वसंत कुसुमाकर के साथ उसको यूज कर सकते हैं आप, साथ में और भी कोई अश्वगंधा जैसे बल्ले दवाई दे दीजिए, वंडरफुल रिजल्ट यू कैन गेट। सो एक द्रव्य इतनी जगह पे एक सिंपल कल्प ऑलमोस्ट ऑल स्रोतों पे काम कर सकती है। अपनी प्रैक्टिस के लिए हम लोगों को बहुत सिंपल थोड़ी थोड़ी दवाई रखनी है, बस उसको कॉम्बिनेशन कैसे करना है ये समझना जरूरी है। सीतोपलादी चूर्ण। फाइनली लास्ट स्लाइड, जाठरेण अग्निनाम योगाद यद विदेति रसांतरम रसानाम परिणाम अंते सविपाक। विपाक कैसे समझ में आता है? जाठरेण अग्निनाम योगाद यद विदेति रसांतरम रसानाम परिणाम अंते सविपाक इति स्मृतः। वैसे परिणाम देखने के बाद सीतोपलादी चूर्ण के बारे में मैं कह सकता हूँ, मंदाग्नि के ऊपर काम करने वाली है, पंचधातु पंच महाभूत अग्नि के ऊपर काम करेगी, सप्त धातुअग्नि के ऊपर काम करेगी, दोषाग्नि के ऊपर काम करेगी। सप्त धातु वर्धक है, विशेषतः रस रक्त शुक्र वर्धक है, ग्रंथों को हम लोग ना नहीं कह सकते। सूक्ष्म स्रोतोगामी है, स्रोतोरोध नाशक है, कफग्न है, कफ दोष विकार नाशक है। कफग्न एक चीज होगी और कफ दोष विकार नाशक है। मूत्रल है, वात पित्तघ्न है, रक्त प्रसादन बहुत अच्छी तरह से करती है, ऊर्जस्कर है, रसायन है, योगवायी है, धातु क्षयजन्य और मार्गावरोजन्य वात प्रकोप में बहुत अच्छी तरह से काम करती है। ये लास्ट स्लाइड जो है, ये चित्र जो है, जस्ट टू फॉलो द थिंग्स, आपने जो देखा मैंने मेरा काम किया। लेकिन बहुत सारे लोग ये कल्प लिखने में बिजी रहते हैं, इसको वसंत कुसुमाकर के साथ यूज करो, इसको बृहद्वाज चिंतामणि के, इसको सुवर्ण ना के सीखो क्या कैसे, ये मेरे को किसी ने नहीं पढ़ाया कि आपको इसके साथ यूज करना है। ये हम लोगों ने सोचा समझ के यूज किया। कैसे समझ के यूज किया? गुणात्मक विकृति, द्रव्यों का गुण कर्म ज्ञान आपको होना जरूरी है और संप्राप्ति का ज्ञान होना जरूरी है। एक बार आपको ये समझ में आया तो आप कोई भी कल्प कहीं पे भी अच्छी तरह से यूज कर सकते हो। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सुमित सर, एंड इट वॉज इंडीड आई ओपनिंग लेक्चर। दैट प्रूव्स व्हाई टीम ईएचएल ऑलवेज चूज यू एज अ ओपनिंग बैट्समैन और फॉर द कंक्लूजन और कंक्लूजन ऑफ द सेशन। वी विल स्टार्ट क्वेश्चन आंसर सेशन, एंड बिफोर दैट Dr. Samir, you can take a break for 2 minutes and refresh yourself. We will start the question answer session after 2 minutes. Delegates, if you have any questions, please put your question in the chat box so that we can start with question answer session. Thank you. हेलो हेलो सर, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज पुट योर क्वेश्चन इन चैट बॉक्स सो दैट वी कैन आस्क द क्वेश्चन, अदरवाइज ऑल द डेलीगेट्स विल आस्क डायरेक्टली एंड दैट विल क्रिएट चाओस। चढ़ा हुआ है, चढ़ा हुआ है, अभी चली हुई है, अभी डॉक्टर समीर, शैल वी स्टार्ट द क्वेश्चन आंसर सेशन? यस श्योर। Yeah, first question is from Dr. Nandita Patil. The question is, sir, are there any limitations to use Sitapaladi Churna if indicated in patients of diabetes?
Yes, I have tried sitopaladi in full matra, like 5 grams of sitopaladi also I tried in diabetic patients with sharkara in it. But thing is, few of them I have a diabetic checking machine in my clinic and I use it regularly. Hamesha main sugar check karta hu patient ki when I am using any drug which contains sugar, jaise ke swadishta virechan hai ya fir sitopaladi hai, तो अपनी जो भी कल्प है तो वो खुद अपने द्रव्यों का पाचन करने में समर्थ रहते हैं. तो यस, डायबिटिक न्यूरोपैथी में भी इसको हम लोग यूज कर सकते हैं, लेकिन उनकी शुगर के ऊपर ध्यान रखना जरूरी है. और अगर शुगर बढ़ रही है, यस, आप उसके ऊपर थोड़ा सा काम कर सकते हो, जैसे कि जो दालचीनी, वेलची, पिपली और वंशलोचन है इनको यूज करो. शर्करा की मात्रा थोड़ी कम रख सकते हैं, या फिर वहां पे जो मैंने काम किया था, आई एडेड यष्टि मधु, अश्वगंधा और सोपचीनी. शर्करा के बजाय मैंने ज्येष्ठ मत, अश्वगंधा और सोपचीनी का यूज किया था डायबिटिक न्यूरोपैथी में, एंड आई गॉट वंडरफुल. यस सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर एक्सपीरियंस शेयरिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम डॉक्टर अजित कुमार एंड ही इज आस्किंग, इज देयर एनी अदर अनुपान विच वी कैन यूज विद सीतापाल? एज आई सेड, सिंपली ग्रीत, मधु एंड ल्यूकवर्म वाटर, दीज आर द बेसिक अनुपान वी शुड यूज. उसके साथ आप, जैसे मैंने कहा कि अदरक स्प्रेस है, कुछ पेशेंट्स में जैसे हम लोगों ने च्यवनप्राश के साथ भी सीतापाल खिलाया था, और दीज आर द थिंग्स जो मैंने दिखाई उनके साथ मैं सीतापाल मोस्टली देता हूँ. ओनली वन आई ट्राइड इज चिकन. Dr. Sonali Tambe, this is not regarding that lecture, but we will take it. Sir, please guide us between Sitapalas, Salitabhi, Lavangari, Kurna, because we are mentioned in Rajesh Mati. Sir, Dr. Ashish, please take the mic. Dr. Ashish. Yes. I will repeat the question. Yes. This is not regarding today's topic, but we will take it. The question is the difference between Sitapaladi, Talitadi, and Lavangadi Churna, as all of the three are mentioned in Rajakshma Chikitsa. So please describe it in short, because it is not related to today's topic, but still we are taking. Mostly, इन माई प्रैक्टिस आई एम यूजिंग सीतोपाल, मोर ऑफ नॉट मोर ऑफ अबाउट तालीसादी. तालीसादी हम लोग यूज करते हैं, बट स्पेसिफिकली जहाँ पे एलर्जिक राइनाइटिस है या फिर शुष्क कांस है, वहां पे हम लोग ज्यादा करके तालीसादी यूज करते हैं. बाकी जितने भी मोर अबाउट, आई थिंक सीतोपाल इज मोर अबाउट स्निग्धता, तो धातु वर्धन और इसके लिए ज्यादा करके सीतोपाल ही काम आएगा. और जहाँ पे रुक्षता अपेक्षित है या फिर शुष्कता है, वहां पे तालीसादी यू कैन यूज. Thank you. Dr. Ajit Kumar is having same questions, and I think you answered. The question is, Dr. Namrata asked, did we use this medicine in diabetes? And Dr. Samir Mahajan told already that he has used this medicine with good results, and there should be proper vigilance on the sugar level of the patient. Next question is from Dr. Swarup. How long can we use it? Are there any limitations in time period? For what? For use of Sitapaladi. Use of Sitapaladi in what? In any cases, we are having time limit for Aarogyavardhini as one mandal. So, do we have any time limit for Sitapaladi? As I said, जितने भी बच्चू पेशेंट है मेरे पास, मैं उनको छह छह महीना सीतापाल खिला रहा हूँ, और मुझे कोई उनके साइड इफेक्ट नहीं मिल रहे हैं. ओनली थिंग राधर धातु वर्धनार्थ चिकित्सा जैसा ही उसका फायदा हो रहा है. तो आई विल से जितना मैंने यूज किया है 6 months, यस श्योरली यू कैन. ऑफकोर्स यू हैव टू वॉच द पेशेंट, आपको फॉलोअप रखना है, आपको दोषों का ध्यान रखना है, कोई सिम्टम्स आपको अगर दूसरे मिलते हैं तो यू कैन स्टॉप विद इट. दैट इज ऑल अप टू यू देन. यस एब्सोल्युटली. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज नॉट एक्चुअली क्वेश्चन, बट दैट इज एप्रिसिएशन फ्रॉम डॉक्टर अंशु. माइंड ब्लोइंग लेक्चर सर, थैंक यू वेरी मच. एंड बट कलकत्ता सहिदी, हु इज अवर delegate since long,
She is also appreciating the lecture and asking questions regarding, sir, how to understand in which or up to what vati avastha to use the formulation. Which vati avastha? Which vati and what vati avastha we can use with the Pulladi Churna. So indication of the Pulladi Churna and avastha according to vati avastha. Correct. See, simply, if you see prasar, see, we have to differentiate the thing. पहले तो संप्राप्ति को differentiate करो. Is it in प्रसर अवस्था, तो उसको नेचुरली प्रशम हो रहा है, नहीं हो रहा है, प्रसर है, स्थान संश्रय है, व्यक्ति है या भेद है. करेक्ट. तो फर्स्ट थिंग वी हैव टू थिंक, देन उसके साथ कोई उपद्रव है, उदर्द है, साथ में कोई दूसरी पैथोलॉजी हो रही है, अकॉर्डिंगली. अदरवाइज यू कैन यूज प्लेन सितोपलादी. मैंने जैसे कहा इट्स अ सूक्ष्म औषधि, मैंने सिर्फ एग्जाम्पल्स देने के लिए बताया था कि इसको सुवर्णमाली वसंत के साथ यूज करो, सूतशेखर के साथ यूज करो. आप इसको अगर बेसिक थिंग है, सिंपल ब्रोंकाइटिस है, आपको ये सब चीजें करने की जरूरत नहीं. बिलीव इन सितोपलादी. सितोपलादी शहद के साथ दे दो, यू विल गेट 100% रिजल्ट. आपको कॉन्फिडेंट होना बहुत जरूरी है. साथ में सबसे इम्पोर्टेंट, ये आई विल यूज दिस प्लेटफॉर्म. देखो एक चीज समझ में लीजिए, 22 साल प्रैक्टिस करने के बाद मुझे एक बात बहुत अच्छी तरह समझ में आई कि लोगों को आयुर्वेद का ज्ञान देना बहुत जरूरी है. वेरी सिंपली, दोष शास्त्र में कहा गया है कि अंत मध्य आदिगाह क्रम. तो आहार, दिनचर्या, ऋतुचर्या, इसका पालन करना बहुत जरूरी है. अगर आपका पेशेंट आयुर्वेदिक दवाई लेना चाहता है तो उसको ये बताना बहुत जरूरी है कि व्हाट टाइम यू शुड गो टू बेड, एट व्हाट टाइम यू शुड गेट अप. जैसे आई विल गिव एन एग्जाम्पल, ये वैद्य अवस्था के बारे में ही है, समझ लीजिए. सिंपल चीज है, कोविड है, सब लोग इसके पीछे पड़े हैं, इम्यूनिटी बढ़ाओ, सब कुछ सेल हो रहा है. आज मार्केट में आयुर्वेदिक दवाइयों का सेल सबसे ज्यादा है. क्यों? लोगों को डर है इसलिए. लेकिन व्हाट दे आर डूइंग, लॉकडाउन है, क्या कर रहे हैं लोग? 2 बजे सो रहे हैं, 3 बजे सो रहे हैं, सुबह उठ के कहीं जाना नहीं है. दे आर गेटिंग अप एट 10 o'clock. व्हाट इज दैट 10 o'clock? इट इज अ कप ऑफ जकान. क्या खा रहे हैं घर पे बैठ के? पिज्जा खा रहे हैं, पास्ता खा रहे हैं, पाव खा रहे हैं, बिस्किट खा रहे हैं, आइसक्रीम्स खा रहे हैं. ये क्या है? कफज है. आप लोगों को ये ध्यान में रखना है, अगर ये कफज स्रोतस की व्याधि है, प्राणवह स्रोतस की व्याधि है, तो ये चीज नहीं करनी है. इट्स अ सिंपल थिंग. तो आयुर्वेदिक प्रैक्टिस करते समय आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ये सब चीजें बतानी है. बिलीव इन सितोपलादी. सितोपलादी के साथ अगर आप ये चीजें आप पेशेंट को बताते हो तो आपका पेशेंट ऐसे ही ठीक होने वाला है. सितोपलादी सिर्फ अपना काम कर लेगा. हाँ, अगर इसमें धातुगतावस्था है, जैसे मैंने कहा एम्फाइजेमा है, न्यूमोनाइटिस हुआ है, बाकी की धातु भी इन्वॉल्व हो रहे हैं, देन यू हैव टू यूज सुवर्णमालिनी वसंत या फिर बृहद्वाज चिंतामणि यूज करो या फिर कुमार कल्याण यूज करो. जो भी आपके दिमाग में कोई भी श्वास कुठार जैसा कल्प है, श्वास कुठार में मिक्स करके दे दो, वंडरफुल रिजल्ट यू विल गेट. तो ये समझना बहुत जरूरी है. व्याधि अवस्था जैसे उत्तरोत्तर व्याधि अवस्था में जाएगा, धातुओं की अवस्था में जाएगा, आपको उसको और उसके साथ कुछ ना कुछ मिक्स करना पड़ेगा. सिंगल स्रोतस इन्वॉल्व है, सिंगल धातु इन्वॉल्व है, जस्ट यूज सितोपलादी, कुछ जरूरत नहीं बाकी सब मिक्स. वेरी एक्सीलेंट एक्सप्लेनेशन सर. We can use different medications along with Sitopaladi Churna in different disorders. That is the basic scientific reason behind Paishacha Kalpana, Purya Samshlesha Vishlesha Kala Samskara Yuktivi. So according to that, we have to use Sitopaladi Churna and other medicines also. Next question is from Dr. Arshala Pawar. For nasal polyps, how many days we have to use Sitopaladi Churna and with which anupan? फॉर नेजल पॉलिप्स हम लोगों ने जो पेशेंट किए थे, नियर अबाउट 12 पेशेंट्स थे मेरे पास, और सबका नेजल पॉलिप गया तो नहीं, आई विल नॉट से कि पूरी तरह से कोई भी ठीक नहीं हुआ, लेकिन उसकी उसकी प्रमाणता, उसका क्षय हुआ. एंड करीबन हम लोगों ने 3 महीना तक उनकी ट्रीटमेंट कराई थी, और अनुपान उनके लिए हम लोगों ने अदरक स्वरस दिया था, शहद के साथ सितोपलादी दिया था. एज आई नो, जैसे कि इसी द थिंग इज अश्वगंधा, ये जो द्रव्य है, तो अश्वगंधा एक्चुअली धातु वर्धक है, लेकिन मैंने यहाँ पे सितोपलादी के साथ अश्वगंधा भी कुछ पेशेंट्स में दिया था एंड आई गॉट गुड रिजल्ट. एक पेशेंट को तो मैं सितोपलादी में से बाकी सब घटकों को एकदम कम करके पिपली की सबसे ज्यादा मात्रा रखी थी, जो मैंने प्रपोर्शन दिखाया था ना उसमें बाकी सब और कम कर दिया, और ज्यादा से ज्यादा पिपली और साथ में अश्वगंधा मिक्स करके दिया था, और उसमें मुझे ज्यादा रिजल्ट मिले. तो ये क्या होता है, वेन यू सी अ पेशेंट, तो जैसे हम लोग हमेशा कहते हैं कि दुष्यम देशम बलम कालम अनलम प्रकृतिम व्या तत्वम सात्म, इसको कभी नहीं भूल सकते.
ये ना कोई फॉर्मुलेशन नहीं हो सकती न्यूमोनाइटिस में सुवर्ण मालिनी वसंत सीतोपलादी, ना ना ऐसे बिल्कुल मत सोचो, कृपा करके ऐसे मत सोचो, हम लोगों को इसको एलोपैथी नहीं बनानी। आयुर्वेद जो है ना इसमें प्रकृति विकृति सारतः परीक्षण सत्वतः परीक्षण जरूर करिए, ये करके ही इसको यूज करिए, वंडरफुल रिजल्ट मिलते हैं। आपका क्वेश्चन नेजल पॉलिप में, यस वी कैन रिड्यूस सम पॉलिप्स। आपको एक सिंपल चीज बताता हूँ, इट्स अ अर्श, वी कॉल इट एज अर्श। आप जो गुदार्श के लिए भी ट्रीटमेंट यूज करते हैं ना, जस्ट यूज इट, उसमें भी रिजल्ट मिल जाएंगे। थैंक यू। दैट्स राइटली सेड डॉक्टर समीर, एंड इट इज आवर मोटो, वी ऑलवेज ट्राई टू मोटिवेट आवर स्टूडेंट टू थिंक इन आयुर्वेदा वे, not for getting practice as a formula practice. Next question is not regarding today's topic, but we can say this is regarding the formulation of Ayurvedic medicine. And Dr. Abhiranjan and Ranjit both are asking the question regarding, please guide regarding pure Vamsalochan collection as its adulteration and substitutes, and does it affect the efficacy of the drug? So the most important question, I think, on Sitopaladi and regarding the drug is Vamsalochan, which is not easily available or not in pure form what we are using. So please guide on this topic. जब हम लोग पढ़ रहे थे, यानी मैं BAMS कर रहा था, that was in 1992-93 की बात, तभी हम लोग जब हमारे गुरुजी के पास पढ़ते थे तो हमारे टीचर हम लोगों को बोलते थे वंशलोचन कहाँ से मिलती है बताओ, बाम्बू से मिलते हैं, बाम्बू से कहाँ से मिलते हैं? तो सर हमेशा कहते थे सबसे अच्छी वंशलोचन कहाँ पे मिलेगी, तो बाम्बू का जो थर्ड लेयर है उसके अंदर से जो वंशलोचन मिलेगी वो सबसे अच्छी मिलेगी, पर कहाँ से मिलेगी, कहाँ जाएंगे निकालने, सर वो जैसे सिंगापुरी वंशलोचन यूज करो, कहाँ पे मिलेगा सिंगापुरी वंशलोचन, पूरा मार्केट हम लोगों ने छाना, सब जगह से सैंपल लेके आए थे, कोई कोई तो इतना सफेद था, कोई जैसे पत्थर जैसा था लेकिन हल्का था, तो ये जो है ना इसको आप अगर लेके आओ जगह जगह से सैंपल लेके आओ, कोई ना कोई बंदा मिलेगा, है ऐसे बहुत सारे बंदे हैं जो ओरिजिनल वंशलोचन देते हैं एंड वी गेट रियली वंडरफुल रिजल्ट। और एक चीज मैं बताता हूँ, मैं कभी भी ना सीतोपलादी चूर्ण मार्केट से परचेस नहीं करता हूँ। अब मेरे ही स्टूडेंट ने मुझे सीतोपलादी दिया था बना के, मैंने उससे परचेस किया था, मेरे पास टाइम नहीं था, वेरी बैड, सच में बताता हूँ, इट वॉज वंडरफुल, बहुत बहुत बुरा लगा मुझे वो सीतोपलादी देखने के बाद। आज तक सिंस लास्ट 22 ईयर हमारे घर पे ही हम लोग सीतोपलादी बनाते। एक चीज और बताता हूँ, अस्थमा का पेशेंट है ना उसको फॉर्मूला दे दो, एक तो चीज समझ लो फॉर्मूला देने से ना कुछ फर्क नहीं पड़ता है, आपके पास आपके नसीब में जितने रुग्ण है उतने आएंगे, जितना पैसा है उतना ही आएगा, फॉर्मूला बिंदा दे दो। मैं मेरे बहुत सारे जो अस्थमा वाले पेशेंट है ना उनको बताता हूँ ये सब चीजें लेके आओ और घर पे ना आप खुद उसको बनाओ, और उसको हम लोग मिक्सर से नहीं निकालने के लिए बोलते, उनको एक्चुअल खल देते हैं, हम क्लिनिक से दे देते हैं, भाई ये खल लेके जाओ वापस आ ला के देना, और उनको बोलते हैं आप खुद बैठ के इसको कूटो। ये चीज बनाते समय भी ना उसका जो स्मेल है उसके जो वेपर्स आते हैं इट वर्क्स वेरी वेल। तो सर आपका क्वेश्चन जो है वंशलोचन, सिंगापुरी वंशलोचन इज अवेलेबल इन द मार्केट, यू हैव टू सर्च फॉर इट, और हम लोग एक्चुअली बिना चेक किए ना वी डोंट मेक दैट मेडिसिन, और बहुत फर्क आती है। आप सीतोपलादी चूर्ण हम लोग जो बनाते हैं उसको यूज करो, आई एम नॉट सेलिंग इट, लेकिन कभी अगर इफ यू वॉन्ट यू कैन कम इन टू क्लिनिक एंड टेस्ट इट, इट्स अमेजिंग, तो जरूर मिलता है वंशलोचन, ऐसी कोई प्रॉब्लम। Thank you very much, and that is how Dr. Samir Maharan always practices. Next question is from Dr. T. Lakshmi Saujanya. Does it have any role in diabetic neuropathy? The answer is already given by Dr. Samir Maharan. We will skip the question and move to the next question. The next question is very interesting by Dr. Ajit Kumar sir. Sir, whatever you told regarding Sitopaladi Churna, which is mainly for kapha, did they cause any gastric irritation? Did they increase pitta in the body by subsiding kapha? यहाँ पे मात्रा का विचार करना जरूरी है। एक्चुअली जैसे मैंने कहा कि ये मोर अबाउट शीत वीर्य है, अनुष्ण है थोड़ा बहुत, लेकिन शीत वीर्य है, और मेरी प्रैक्टिस में मैंने प्लेन पिपली यानी जैसे कोई जॉन्डिस के पेशेंट होते हैं तो उनमें हम लोग भूख नहीं लगती है तो हम लोग उसमें त्रिकटू का यूज करते हैं, तो वो त्रिकटू चूर्ण से जो दाह होता है वैसा दाह सीतोपलादी में नहीं है, और इसीलिए वो कॉम्बिनेशन, मुझे हमेशा लगता है ये कॉम्बिनेशन में शर्करा की इतना मात्रा क्यों है, मैंने बहुत सारे लोगों से चर्चा की थी कि ये शर्करा इतनी क्यों दी है, तो बहुत सब लोगों ने मुझे एक ही चीज बताई, वो सर बच्चों में देना है तो उसके लिए वो पैलेटेबल हो इसलिए वो शर्करा यूज किया, लेकिन मुझे ऐसे लगता है ऐसे नहीं है, जो
अगर हम लोग पिपली की तीक्ष्णता देखें तो वो शायद वो कम करने के लिए, या फिर एलाच का उष्ण गुण है, या फिर कटुता है, वो शायद उसको शायद कुछ कंट्रोल करने के लिए यूज किया है। तो मैं सीतोफल आदि बहुत अच्छी तरह से यूज कर रहा हूँ, और मुझे हाँ यस आई विल से यू आर राइट, अगर उसको ज्यादा मात्रा में यूज करते हैं, जैसे अगर हम लोगों ने पेशेंट को 2 बार बोला है और पेशेंट उसको 4-5 बार ले रहा है, और साथ में अगर कोई उष्ण कल्प भी ले रहा है, तो इट क्रिएट गैस्ट्रिक इरिटेशन, दैट इज ट्रू। यस, ऐसे 2-3 पेशेंट किए हैं मैंने कि जिनमें गैस्ट्रिक इरिटेशन हुआ, एंड देन वी स्टॉप विद सीतोफल आदि फॉर फ्यू डेज, एंड देन अगेन वी स्टार्टेड विद सीतोफल आदि। यू आर राइट, थैंक यू वेरी मच, एंड दैट इज हाउ वन वाइटर शुड ऑब्जर्व द ऑपरेशन एंड एडजस्ट मेडिसिन अकॉर्डिंगली। डॉक्टर गौरी राजेंद्र इज आस्किंग इन बीएनएस हाउ टू यूज सीतोफल आदि इन ये तो ठीक होने वाले में से नहीं है। इससे जो ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है उसमें आप उसको जो मेम्ब्रेन जो है उसमें जो स्वेलिंग आती है वो कम करने के लिए आपको सीतोफलादी यूज करनी है। तो दैट यू हैव टू यूज इट विद हनी यूज कर सकते हैं, या फिर जैसे मैंने कहा कि थोड़ा हनी और उससे ज्यादा मात्रा में घी आप यूज करो, क्योंकि वो जो मेम्ब्रेन है ना सामान्य वृद्धि कारण, तो समान समान की वृद्धि करता है, समान समान को करेक्ट करता है। घी के साथ यूज कर सकते हैं सीतोफल आदि। थैंक्स अगेन डॉक्टर समीर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वाइट ट्रिकी क्वेश्चन फ्रॉम डॉक्टर किशन गुप्ता। द क्वेश्चन इज कॉन्ट्रा इंडिकेशन ऑफ दिस ड्रग, व्हाट आर द कॉन्ट्रा इंडिकेशन? अभी तक मैंने तो कोई कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं लिखा, आई ऑलवेज सर्च फॉर अपॉर्चुनिटीज। नहीं, लेट मी सी, अगर ग्रुप में मैं सोचता हूँ कहीं पे मुझे कॉन्ट्रा इंडिकेशन मिला है तो मैं जरूर लिख के भेजूंगा। या श्योर, सो स्टिल डेट यू आर यूजिंग सीतोफलादि सिंस लास्ट 22 इयर्स, एंड आई एम यूजिंग सीतोफलादि सिंस लास्ट 20 इयर्स, वी डिडंट फाइंड एनी कॉन्ट्रा इंडिकेशन, बट देयर माइट बी सम एडवर्स इफेक्ट ऑफ कॉन्ट्रा इंडिकेशन, एंड we will surely let you know. Maybe we have not noticed कि उससे कोई साइड इफेक्ट हो रहे हैं, तो हम लोगों ने शायद नोटिस ना किए होंगे। इट्स अ लर्निंग प्रोसीजर। यस यस, दैट आल्सो ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम बाबा साहेब शिंदे। इन COVID-19 पेशेंट विच अनुपान इज यूजफुल, हनी और आर्द्रक स्वरस? द थिंग इज ना, ये अभी जो क्वेश्चन पूछा था रिगार्डिंग अवस्था, तो अवस्था देखना बहुत जरूरी है। ये जो कोविड के हम लोग पेशेंट कर रहे हैं ना, उनमें अवस्था देखनी जरूरी है, और साथ में जैसे कोमॉर्बिडिटीज है तो उनका भी ध्यान रखना है। तो मैंने जितने पेशेंट्स किए हैं उनको हम लोग तो गर्म पानी के साथ दे रहे हैं या फिर शहद के साथ दे रहे हैं। कोविड में मैंने अभी तक तो किसी को अदरक के साथ नहीं दिया, क्योंकि हम लोग थोड़ा ज्यादा मात्रा में इसको यूज कर रहे हैं, तो आई डोंट वांट टू ऐड मोर ऑफ अदरक। तो मैंने जितने किए पेशेंट उनमें तो हम लोगों ने शहद यूज किया और गर्म पानी यूज किया। वंस अगेन अ वेरी ट्रिकी क्वेश्चन विच इज रेयरली फाउंड, बट आई विल टेक दिस क्वेश्चन। डॉक्टर तृप्ति गवळी इज आस्किंग, कैन सीतोफलादि गिवन एज रसायन चिकित्सा इन ट्यूबरकुलर फिस्टुला एज अ रसायन? ट्यूबरकुलर फिस्टुला, हम लोग इसको नाड़ी व्रण कह सकते हैं, तो आई हैव नॉट यूज इट, ऐसे कुछ यूज तो नहीं किया है। क्षय तो क्षय के बारे में लिखा तो है, लेकिन जैसे मैंने बोला ना, देर इज ऑलवेज स्कोप टू यूज द ड्रग्स, लेकिन साथ में अनुपान क्या यूज करना है, वी हैव टू थिंक ओवर इट। आई एम सॉरी अनेबल टू आंसर द क्वेश्चन, क्योंकि इसको यूज तो नहीं किया है कभी। मस्ट बी अ सर्जन और सर्जरी के लोगों को इसको यूज करके देखना चाहिए। आई थिंक most of the people are very rarely getting chance to use this drug in tubercular fistula, and it is quite difficult to use because we find it very rare in ayurvedic practices. So yes sir, if anybody can share his experience, they are welcome in our group for discussion. And next question, actually there are many appreciative words from different delegates, so thank you very much Dr. Samir Mahajan. And next is Dr. Swarup is asking, can we use it with bhasma
please guide. Dr. Swarup, what I will suggest is please ask the question specifically what with which Basma you have to you want to be used with Chitrapaladi that you put in, and then it is easy to answer the question, because you can use various Basma along with Chitrapaladi, but which Basma you are trying to use hypothetically on which disorders, you have to put the question in a proper way. So that is the question. That is the request from us. And Dr. Ajit Kumar is expressing, sir, I got answer for my every question, and thank you so much for sharing your valuable knowledge. Even I am also practicing dermatology in Ayurveda along with my MD studies. One thing I wanna share you all is, nowadays our medicine is available anywhere. People are doing business with that. Without medical advice that is available, there are very sad things what we are facing. After this session, I got the importance of Ayurvedic herbs. Thank you, Dr. Samir sir. Yes, absolutely. And we have 11 very experienced, dynamic speakers with us, and they will share their knowledge.